गुड मॉर्निंग एवरी वन, दिस इज कुलराज सिंह, लेक्चरर गुरु नानक देव पॉलीटेक्निक कॉलेज सिविल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट। सत श्री अकाल जी सारे बच्चों, मेरा नाम है कुलराज सिंह, लेक्चरर गुरु नानक देव पॉलीटेक्निक कॉलेज सिविल डिपार्टमेंट। आई विल टीच यू द सब्जेक्ट फ्लूड मैकेनिक। तो सब तो पहला आप ब्रीफ इंट्रोडक्शन डिस्कस कर लेने फ्लूड मैकेनिक दे रिगार्डिंग कि फ्लूड मैकेनिक सब्जेक्ट अपने कि काम आता। The very basic example of fluid mechanic, that is the application of fluid mechanics, is piping system in our homes. Jinna bhi apne ghar de vich piping system lagya hoya hai water supply da, the whole pipe system assembly arrangement is the application of fluid mechanic. Tade ghar de vich pani jehda aunda hai through pipes de, oh ki hai fluid mechanic di hi application hai. Plus जिन्ना भी तुहाडा वेस्ट डिस्पोज ऑफ हुंदा किचन दा या वॉशरूम दा, दैट इज ऑल द एप्लीकेशन ऑफ फ्लूड मैकेनिक। दिस इज द जनरल और वेरी बेसिक जिहड़ी कि तुसीं सारिआं ने देखी होगी, मतलब तुहानूं पता नहीं, बट दिस इज द वेरी बेसिक एग्जाम्पल। द अनदर एग्जाम्पल्स आर हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर, जिहड़े कि डैम ने जां अपने कनाल्स ने, नहरां ने, इह सारिआं की आ फ्लूड मैकेनिक्स दीआं ही एप्लीकेशन ने। सो लैट अस डिस्कस further. So first of all, what is fluid mechanics? Fluid mechanics jehda word hai oh do words a combination hai, first is fluid, the second word is mechanics. So let us first discuss what is mechanics. Mechanics is the oldest physical science that deals with both stationary and moving bodies under the influence of forces. Mechanics ki hai science di oh branch hai jehde ki stationary matlab jehdiyan khadiyan ne ate and moving jehdiyan move kar riyan ne gati de vich ne, stationary and moving bodies under the influence of forces. So ki hai mechanics, oh a branch science di jehde ki unna bodies nu study kardi hai ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਰੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਖੜੀਆਂ ਨੇ, ਜਾਂ ਮੂਵ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਗਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਅੰਡਰ ਦਾ ਇਨਫਲੂਐਂਸ ਆਫ ਫੋਰਸਿਸ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਫੋਰਸ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪੈ ਰਿਹਾ। ਗ੍ਰੈਵਿਟੀ, ਇਟ ਕੈਨ ਬੀ ਗ੍ਰੈਵੀਟੇਸ਼ਨਲ ਫੋਰਸ, ਇਟ ਕੈਨ ਬੀ ਐਕਸਟਰਨਲ ਫੋਰਸ, ਮੈਨਮੇਡ ਫੋਰਸ, ਕੋਈ ਵੀ ਫੋਰਸ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਮਕੈਨਿਕਸ ਕੀ ਹੈ ਇਨ ਜਨਰਲ, ਸਿੰਪਲ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਮਕੈਨਿਕਸ ਉਹ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਬ੍ਰਾਂਚ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਖੜੀਆਂ ਵਸਤੂਆਂ ਜਾਂ ਗਤੀ ਵਿੱਚ ਵਸਤੂਆਂ ਦੀ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਵਸਤੂਆਂ ਦੇ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਵੀ ਪਦਾਰਥ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਬੋਡੀ ਮਤਲਬ ਐਨੀਥਿੰਗ, ਇਟ ਕੈਨ ਬੀ ਲਿਕੁਇਡ, ਇਟ ਕੈਨ ਬੀ ਸੋਲਿਡ, ਔਰ ਇਟ ਕੈਨ ਬੀ ਏਅਰ ਫੋਰਮ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਟੇਟ ਵਿੱਚ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਬੋਡੀ। ਕਲੀਅਰ? ਨਾਓ ਸੈਕਿੰਡ ਪੁਆਇੰਟ ਇਜ਼ ਦ ਬ੍ਰਾਂਚ ਆਫ ਮਕੈਨਿਕਸ ਦੈਟ ਡੀਲਸ ਵਿਦ ਦ ਬੋਡੀਜ ਐਟ ਰੈਸਟ ਇਜ ਕਾਲਡ ਸਟੈਟਿਕਸ, ਵਾਈਲ ਦ ਬ੍ਰਾਂਚ ਦੈਟ ਡੀਲਸ ਵਿਦ ਬੋਡੀਜ ਇਨ ਮੋਸ਼ਨ ਇਜ ਕਾਲਡ ਡਾਇਨਾਮਿਕਸ। ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਮਕੈਨਿਕਸ ਆ ਉਹ ਫਰਦਰ ਦੋ ਕੈਟੇਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੋ ਸਬ ਬ੍ਰਾਂਚਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਵਾਈਡ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ। ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਮਕੈਨਿਕਸ ਕੀ ਆ ਇਨ ਜਨਰਲ? ਮਕੈਨਿਕ ਕੀ ਆ ਕਿ ਉਹ ਬ੍ਰਾਂਚ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਮੂਵਿੰਗ ਅਤੇ ਸਟੇਸ਼ਨਰੀ ਬੋਡੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੀ ਆ। ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਸਬ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਫਸਟ ਇਜ਼ ਸਟੈਟਿਕ। ਸਟੈਟਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਬੋਡੀਜ਼ ਦੀ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਟ ਰੈਸਟ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਿਰਫ ਖੜੀਆਂ ਨੇ। ਵਾਈਲ ਦ ਬ੍ਰਾਂਚ ਦੈਟ ਡੀਲਸ ਵਿਦ ਬੋਡੀਜ਼ ਇਨ ਮੋਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਡਾਇਨਾਮਿਕਸ। ਡਾਇਨਾਮਿਕਸ ਕੀ ਹੈ, ਉਹ ਬ੍ਰਾਂਚ ਹੈ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੋਡੀਜ਼ ਗਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਨਾਓ ਥਰਡ ਪੁਆਇੰਟ ਇਜ਼ ਦ ਸਬ ਕੈਟੇਗਰੀ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ ਇਜ਼ ਡਿਫਾਈਨਡ ਐਜ਼ ਦ ਸਾਇੰਸ ਦੈਟ ਡੀਲਸ ਵਿਦ behavior of fluid at rest, that is fluid static, or in motion, that is fluid dynamics, and the interaction of fluid with solid boundaries or other fluids at boundaries. So fluid mechanic is sub category of mechanics, the sub category jehda apna mechanics a ਇਹਦੀਆਂ ਕਾਫੀ ਪਾਰਟਸ ਨੇ। ਹੁਣ ਇਨ ਜਨਰਲ ਮਕੈਨਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬ੍ਰਾਂਚ ਹੈ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਖੜੀਆਂ ਅਤੇ ਚੱਲਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਬੋਡੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੀ ਆ।
ਹੁਣ ਬੋਡੀਜ਼, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਬੋਡੀਜ਼ ਕੀ ਆ, ਮੂਵਿੰਗ ਬੋਡੀ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਬੋਡੀ ਸੋਲਿਡ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਬੋਡੀ ਬੋਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਲਿਕੁਇਡ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਇਟ ਕੈਨ ਬੀ ਏਅਰ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਫਲੂਇਡ ਹੈ, ਫਲੂਇਡ ਆਪਾਂ ਫਰਦਰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਇਨ ਡਿਟੇਲ। ਨਾਓ ਯੂ ਕੈਨ ਕੰਸੀਡਰ ਐਜ ਇਟ ਐਜ ਅ ਮਟੀਰੀਅਲ, ਕੋਈ ਮਟੀਰੀਅਲ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਫਲੂਇਡ ਹੈ। ਉਹ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦਾ ਮਕੈਨਿਕਸ, ਮਤਲਬ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲਾਜ਼ ਆਫ ਮਕੈਨਿਕਸ ਨੇ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਮਕੈਨਿਕਸ ਦੀ ਬ੍ਰਾਂਚ ਆਫ ਸਾਇੰਸ, ਜਿਵੇਂ ਖੜੀਆਂ ਅਤੇ ਮੂਵਿੰਗ ਬੋਡੀਜ਼ ਦੀ ਸਟੱਡੀ ਹੈ ਮਕੈਨਿਕਸ, ਸੋ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ ਕੀ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਲੂਇਡ ਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਫਲੂਇਡ ਜਦੋਂ ਰੈਸਟ 'ਤੇ ਆ, ਫਲੂਇਡ ਜਦੋਂ ਮੂਵ ਕਰ ਰਿਹਾ ਆ, ਉਦੋਂ ਉਹਦੀ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨੀ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ। ਸਪੈਸੀਫਿਕਲੀ ਮਕੈਨਿਕ ਦੇ ਨਾਲ ਫਲੂਇਡ ਵਰਡ ਆ ਗਿਆ ਨਾ, ਸੋ ਕੀ ਹੈ, ਫਲੂਇਡ ਆਪਾਂ ਬਾਉਂਡ ਕਰਤਾ, ਮਟੀਰੀਅਲ ਫਿਕਸ ਕਰਤਾ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਸੋ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਗੱਲ ਹੋਊਗੀ ਮਕੈਨਿਕਸ ਦੀ, ਉਹ ਫਲੂਇਡ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏਗੀ। ਸਿਰਫ ਆਪਾਂ ਫਲੂਇਡ ਨੂੰ ਨਾ ਸੋਲਿਡ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਨਾ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮਟੀਰੀਅਲ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਿਰਫ ਫਲੂਇਡ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਫਲੂਇਡ ਐਟ ਰੈਸਟ ਕੀ ਹੈ, ਫਲੂਇਡ ਸਟੈਟਿਕਸ, ਫਲੂਇਡ ਇਨ ਮੋਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਫਲੂਇਡ ਡਾਇਨਾਮਿਕਸ, ਅਤੇ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕ ਕੀ ਆ, ਫਲੂਇਡ ਐਟ ਰੈਸਟ ਐਸ ਵੈਲ ਐਜ ਇਨ ਮੋਸ਼ਨ। ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ ਇਜ਼ ਦੈਟ ਬ੍ਰਾਂਚ ਆਫ ਸਾਇੰਸ ਵਿਚ ਡੀਲਸ ਵਿਦ ਦੀ ਸਟੱਡੀ ਆਫ ਫਲੂਇਡ ਐਟ ਰੈਸਟ ਐਸ ਵੈਲ ਐਜ ਇਨ ਮੋਸ਼ਨ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਐਜ ਏ ਹੋਲ ਬ੍ਰਾਂਚ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕ ਆ ਗਈ, ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਫਲੂਇਡ ਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਐਟ ਰੈਸਟ ਅਤੇ ਐਟ ਮੋਸ਼ਨ, ਜਦੋਂ ਫਲੂਇਡ ਗਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਫਲੂਇਡ ਰੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਖੜਿਆ ਆ, ਉਦੋਂ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ। ਸੋ ਇਹਦੀ ਫਰਦਰ ਦੋ ਡਿਵੀਜ਼ਨਾਂ ਨੇ, ਫਸਟ ਇਜ਼ ਫਲੂਇਡ ਸਟੈਟਿਕਸ, ਸੈਕਿੰਡ ਇਜ਼ ਫਲੂਇਡ ਡਾਇਨਾਮਿਕਸ। ਫਲੂਇਡ ਸਟੈਟਿਕ ਕੀ ਹੈ, ਸੇਮ ਐਜ ਸਟੈਟਿਕਸ, ਓਨਲੀ ਸਟੈਟਿਕ ਇਨ ਦਾ ਸੈਕਿੰਡ ਪੁਆਇੰਟ। ਵਟ ਇਜ਼ ਫਲੂਇਡ ਸਟੈਟਿਕਸ, ਇਟ ਇਜ਼ ਦੈਟ ਬ੍ਰਾਂਚ ਆਫ ਸਾਇੰਸ ਵਿਚ ਡੀਲਸ ਵਿਦ ਦੀ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਆਫ ਫਲੂਇਡਸ ਐਟ ਰੈਸਟ। ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਫਲੂਇਡ ਸਟਿਲ ਹੈ, ਖੜ੍ਹਾ ਆ, ਉਦੋਂ ਆਪਾਂ ਉਹਦੀ ਜਦੋਂ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਫਲੂਇਡ ਸਟੈਟਿਕਸ। ਦੈਨ ਵਟ ਇਜ਼ ਫਲੂਇਡ ਡਾਇਨਾਮਿਕਸ, ਫਲੂਇਡ ਡਾਇਨਾਮਿਕਸ ਕੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਫਲੂਇਡ ਮੋਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਉਹਦਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਦੈਟ ਬ੍ਰਾਂਚ ਆਫ ਸਾਇੰਸ ਵਿਚ ਡੀਲ ਵਿਦ ਦੀ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਆਫ ਫਲੂਇਡਸ ਐਟ ਇਨ ਮੋਸ਼ਨ, ਸੋਰੀ, ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਆਫ ਫਲੂਇਡ ਇਨ ਮੋਸ਼ਨ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਫਲੂਇਡ ਡਾਇਨਾਮਿਕਸ। ਐਂਡ ਦਾ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਫਲੂਇਡ ਵਿਦ ਸੋਲਿਡਸ ਔਰ ਅਦਰ ਫਲੂਇਡਸ ਐਟ ਦਾ ਬਾਉਂਡਰੀ, ਦਿਸ ਕਮਸ ਅੰਡਰ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ। ਕੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਫਲੂਇਡ ਹੈ, ਫਲੋ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਫਲੂਇਡ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਵੇਗਾ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਫਲੋ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਇੰਟਰ ਰੈਸਟ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਬਾਉਂਡਰੀ ਦੇ, ਬਾਉਂਡਰੀ ਮਤਲਬ ਸਰਫੇਸ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਸਰਫੇਸ ਜਾਂ ਸਤਹਿ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏਗਾ। ਸੋ ਦਿਸ ਕਮਸ ਅੰਡਰ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ। ਫਲੂਇਡ ਨੂੰ ਰੈਸਟ 'ਤੇ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨਾ, ਫਲੂਇਡ ਨੂੰ ਇਨ ਮੋਸ਼ਨ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਫਲੂਇਡ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਸਤਹਿ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਬਾਉਂਡਰੀ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਸੋਲਿਡ ਬਾਡੀ ਨਾਲ ਉਹ ਕੰਟੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ, ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਵਿਹਾਰ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਉਹਦਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਫਲੂਇਡ ਕਿਸੇ ਸੋਲਿਡ ਬਾਡੀ ਨਾਲ, ਸੋਲਿਡ ਸਰਫੇਸ ਨਾਲ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਅਦਰ ਫਲੂਇਡ ਐਟ ਬਾਉਂਡਰੀ, ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਫਲੂਇਡ ਨਾਲ ਇਨ ਕੰਟੈਕਟ ਆਉਂਦਾ, ਦੈਟ ਕਮਸ ਅੰਡਰ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ। The study of fluid in motion is further categorized in two categories. ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਫਲੂਇਡ ਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਨ ਮੋਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਫਸਟ ਇਜ਼ ਫਲੂਇਡ ਕਾਇਨਾਮੈਟਿਕਸ। ਫਲੂਇਡ ਕਾਇਨਾਮੈਟਿਕਸ ਕੀ ਆ, ਦਾ ਸਟੱਡੀ ਆਫ ਫਲੂਇਡ ਇਨ ਮੋਸ਼ਨ ਵੇਅਰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਫੋਰਸਿਸ ਆਰ ਨੋਟ ਕੰਸੀਡਰਡ। ਗਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਫਲੂਇਡ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨਾ ਵਿਦਆਊਟ ਕੰਸੀਡਰਿੰਗ ਦਾ ਫੋਰਸਿਸ ਕੋਜ਼ਿੰਗ ਦਾ ਮੋਸ਼ਨ। ਕੋਈ ਫਲੂਇਡ ਮੇਰਾ ਮੂਵ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੀ ਮੈਂ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਵਿਦਆਊਟ ਕੰਸੀਡਰਿੰਗ ਦਾ ਫੋਰਸਿਸ ਕੋਜ਼ਿੰਗ ਮੋਸ਼ਨ। ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ
फ्लूड नू किसी भी चीज़ नू मैं जो धक्का लाया, सो मैं सिर्फ ये चीज़ स्टडी कर रहा कि धक्का लाउण करके या फोर्स लाउण करके या दबाव पाउण करके उहदे ते की असर होया। ये नहीं स्टडी कर रहा कि मैं किन्ना जोर दी उहदे ते धक्का लगाया। सो दैट इज़ फ्लूड कैनामेटिक्स। सपोज मैं एक टेबल आ, टेबल नू मैं पुश करदा है, धक्का लगाना, सो मैं की स्टडी करदा वा कि धक्का लाउण नाल टेबल किन्ना अगे गया, किन्ना उहने डिस्टेंस तय किया, किन्ना डिसप्लेस होया, ठीक है, थले स्लिपेज करके उन्हें किन्ना असर पाया। सो दैट इज़ फ्लूड काइनामेटिक्स। कि मैं ये स्टडी नहीं करना कि किन्नी जोर दी मैं किसी टेबल में धक्का लगाया। सेकंड इज़ फ्लूड डायनेमिक्स। ये की है सेम एग्जाम्पल कि मैं टेबल में सपोज धक्का लाया तो मूव कर गया, ये की आ ये भी स्टडी करना कि टेबल दे की असर होया, की और डिफोमेशन आई है, प्लस ये भी स्टडी करना कि मैं किन्नी फोर्स लगाई उन्हों मूव करन दे विच। सो लेट मी रीडिफाइन इट, रीफ्रेज इट। फर्स्ट की है फ्लूड काइनेमेटिक्स। फ्लूड काइनेमेटिक्स की है स्टडी ऑफ फ्लूड इन मोशन वेयर प्रेशर फोर्सेस आर नॉट कंसीडर्ड। फ्लूड की स्टडी करनी जो मोशन दे विच आ विदाउट कंसिडरिंग द फोर्स विच कॉज द मोशन। की आ मैं फ्लूड नू स्टडी करना जोड़ा कि गति दे विच आ, बट वो फोर्स ते मैं कोई स्टडी नहीं करनी हैगी जेड़ी कि फोर्स उन्हों गति दे विच लैके आउंदी आ, उहदे नाल मैनू कोई लेना देना नहीं हैगा। फ्लूड कैनेमिक, जो मैं फ्लूड कैनेमेटिक की गल करता है, जो मैं फ्लूड डायनेमिक की गल करता है, तो मैनू की आ ये भी स्टडी करना पाऊगा कि फ्लूड दे उत्ते फोर्स किन्नी लगी है, प्लस ये भी स्टडी करना पाऊगा कि फ्लूड दे उत्ते जिहड़ी फोर्स लग रही है उहदे करके उहदे ते की प्रभाव पै रहे ने, की असर हो रहे ने। दैट इज फ्लूड डायनेमिक्स। सो नेक्स्ट इज वट इज फ्लूड। हुण लैट मी रीफ्रेज इन ब्रीफ वट आई डिस्कस्ड अर्लीयर कि है। आपां सब तो पहला डिस्कस किया मकैनिक्स, जस्ट वन लाइन डिस्क्रिप्शन। वट इज मकैनिक्स? मकैनिक्स वो ब्रांच आ साइंस की जिदे विच आपां स्टडी करते हाँ उन्हां बॉडीज़ नूं जिहड़ी कि गति दे विच ने या खड़ियां ने। मकैनिक्स क्लीयर। सैकेंड की है मकैनिक्स नूं दो भागां विच वंडिया गया, दो कैटेगरी दे विच वंडिया गया होया है। फर्स्ट इज स्टैटिक्स, अनदर इज डायनामिक्स। स्टैटिक दे विच की है आपां बॉडीज़ नूं स्टडी करना, किन्ना बॉडीज़ नूं, वो बॉडीज़ नूं स्टडी करना जिहड़ियां कि सिर्फ रेस्ट दे विच ने, जिहड़ियां खड़ियां ने। डायनामिक्स दे विच की आपां वो बॉडी नूं स्टडी करना जिहड़ियां गति दे विच ने। फ्लूड मकैनिक्स की है इस सब कैटेगरी है, मकैनिक्स दी ही एक कैटेगरी आ, एक ब्रांच ऑफ साइंस आ जिहड़ी किहदे नाल डील करदी आ, फ्लूड नाल। फ्लूड एक स्पेसिफिक मटीरियल आ, वी विल डिस्कस नाउ इन द सेकंड स्लाइड। फ्लूड एक मटीरियल आ, स्पेसिफिक जदों आपां मकैनिक नाल कोई वर्ड लगा दिंदे आ तां आपां एक मटीरियल नाल बाउंड हो जांदे आ, तां सिर्फ आपां उहदे रिगार्डिंग ही मकैनिक्स नूं स्टडी करदे आ। फ्लूड मकैनिक्स की आ? फ्लूड नूं स्टडी करना एट रेस्ट एंड इन मोशन। जो मकैनिक की डेफिनेशन दी थी उदों आपां सिर्फ बॉडीज वर्ड यूज किया गया सी, क्योंकि बॉडी कोई भी हो सकती है, लिक्विड भी हो सकती है, गैस भी हो सकती है, सॉलिड भी हो सकती है। हुण जो मैं स्पेसिफिकली फ्लूड वर्ड लगाता तां की आ, सिर्फ सिर्फ आपां फ्लूड स्टडी करांगे, फ्लूड एट रेस्ट एंड फ्लूड इन मोशन एंड इंट्रैक्शन ऑफ फ्लूड विद सॉलिड। की है इंट्रैक्शन? की है विहार, वर्ताव, असर, कि जो फ्लूड सॉलिड नाल कॉन्टैक्ट दे विच आंदा तां उहदा की बिहेवियर होंदा, दोनों का की आपस दे विच इंट्रैक्शन होंदी है, ठीक है। एंड और अदर फ्लूड्स एट द बाउंड्रीज, या फिर किसी होर फ्लूड नाल इन कॉन्टैक्ट आंदा तां की असर होंदा है, दैट कम्स अंडर फ्लूड मकैनिक। फ्लूड मकैनिक्स दी अगो सब कैटेगरीज ने, वन इज फ्लूड स्टैटिक्स एंड फ्लूड डायनामिक्स एंड फ्लूड काइनेमेटिक्स। स्टैटिक की आ स्टडी ऑफ फ्लूड एट रेस्ट। काइनामेटिक्स की आ फ्लूड काइनामेटिक्स द स्टडी ऑफ फ्लूड इन मोशन, जिहदे विच आपां
फोर्सेस नहीं कंसीडर करनी है जिहड़ियां कि मोशन कॉज कर दियां ने। फ्लूइड काइनेमैटिक्स की है कि स्टडी करनी फ्लूइड दी जिहड़ा कि मोशन दे विच आ विदाउट कंसीडरिंग द फोर्सेस कॉजिंग द मोशन, वो फोर्सेस नहीं कंसीडर करनियां जिहड़ियां कि फोर्स नूं गति विच लैके आंदी है, उन्हां नाल मैनूं कोई लेना देना नहीं। सो फ्लूइड डायनामिक्स की आ, फ्लूइड डायनामिक दे विच की आ मैं ये भी स्टडी करना कि फ्लूइड मोशन दे विच आ, ठीक है, किदां दी मोशन आ रही ने, ते ये भी स्टडी करना कि फ्लूइड केड़ी फोर्स करके मोशन दे विच आया, ठीक है, केड़ियां फोर्सेस करके उहदे विच मोशन आई जां होर केड़ियां फोर्सेस उत्ते एक्ट कर रही ने। सो दिस इज अबाउट फ्लूइड मकैनिक्स, और यू कैन से इन जनरल अबाउट मकैनिक्स। सो नाउ वी डिस्कस अबाउट फ्लूइड। What is fluid? A substance exists in three primary phases: solid, liquid, and gas. A substance in liquid or gas phase is termed as fluid. पिछली स्लाइड दे विच मैं तुहानूं कहा सी कि फ्लूइड नूं इक मटीरियल कंसीडर कर लो। सो हुण आपां डिस्कस करांगे कि फ्लूइड है की। ये तो सब तुहानूं पता ही होएगा, फिर भी चलो आपां डिस्कस करते हैं कि जिहड़ा पदार्थ है, कोई भी चीज़ है अपनी यूनीवर्स दे विच, ब्रह्मांड दे विच, वर्ल्ड दे विच, किते भी जे एग्जिस्ट करती है, कोई भी चीज़ एग्जिस्ट करती है, तो उहदियां तिन्नां दे विच कोई एक स्टेट हो सकती है, या तो सॉलिड हो सकती है पत्थर वर्गी, ठीक है, दूजा की आ लिक्विड हो सकती है तरल, जिहनूं पंजाबी च आपां तरल कह दिंदे आ, एंड गैस, गैस हवा, ठीक है। कोई भी धरती दे उत्ते जिहड़ी बॉडी एग्जिस्ट करती है, कोई भी सबस्टांस, कोई पदार्थ मैटर एग्जिस्ट करता है, वह जां तां ठोस हो सकता दैट इज सॉलिड, तरल हो सकता दैट इज लिक्विड, गैस हो सकता दैट इज हवा। हुण फ्लूइड की है, कोई भी सबस्टांस जिहड़ा कि लिक्विड यानी कि तरल और गैस या हवा, तरल या हवा दे फॉर्म दे विच, इन्हां दे रूप दे विच कोई भी सबस्टांस इस धरती ते एग्जिस्ट करदा, ब्रह्मांड च एग्जिस्ट करदा, उहनूं आपां कहांगे फ्लूइड। क्लीयर, मैं दोबारा रिपीट करदा, फ्लूइड की है, कोई भी पदार्थ जिहड़ा कि तरल जां गैस दे रूप विच एग्जिस्ट करदा, उहदी जिहड़ी होंद आ उह जां गैस दे रूप दे विच, यानी कि हवा दे रूप विच, या फिर तरल दे रूप विच, उहनूं आपां कहांगे फ्लूइड। क्लीयर, सो दिस इज अबाउट फ्लूइड। सो हुण आपां जनरल लिक्विड ते गैस दी प्रॉपर्टीज डिस्कस करांगे। इन अ लिक्विड मॉलिक्यूल्स कैन मूव relative to each other, but the volume remains relatively constant because of the strong cohesive forces between the molecules. Let me explain it. In a liquid, kise bhi taral de vich, molecules can move relative to each other. Molecules ki hunde aa, koi bhi padarth hai, chahe oh liquid hai, चाहे वह ठोस है, चाहे वह हवा दे विच है, कुछ भी है, वह की है अगों उन्हों जे आप माइक्रोस्कोप के अंडर रखांगे छोटे छोटे पार्टिकल का बने होंगे, उन्होंने आप मोलीक्यूल्स कहने। सो लिक्विड के जोड़े मोलीक्यूल्स ने वो एक दूजे के रैलेटिव की है मूव कर सकते हैं, वो स्टिल नहीं रहता। देखे होना तरल जोड़ा है, कोई भी पानी आटिकल की आ स्टिल हवा करके भी मूव करते रहेंगे, बट की आ जां उदा भी जे आपां नूं किते जे डोलता पानी की आ मूव करन लग जांदा। सॉलिड नूं जे आपां डोल दिए डोलदा नहीं, उह खिलर जांदा, ठीक है, जिवें बदरी आपां खिलारदे उह खिलर जांदी है, ठीक है, बट उह एक दूजे रिलेटिवली नहीं मूव हुंदे। सो लेट अस डिस्कस ओनली अबाउट लिक्विड सो दैट देयर विल नॉट बी एनी कन्फ्यूजन। की है, इन अ लिक्विड मोलीक्यूल्स कैन मूव रिलेटिव टू ईच अदर, बट द वॉल्यूम रिमेन्स रिलेटिवली कॉन्सटेंट बिकॉज ऑफ द स्ट्रोंग कोहेसिव फोर्सेज बिटवीन द मोलीक्यूल्स। इन जनरल यदा मतलब की है
कि तुसी देखा होना जे मैं तरल कोई भी चीज़ है चाहे पानी है, सपोज पानी ले लो, पानी नू जे मैं किसी भी भांडे दे विच पाना, चाहे मैं गिलास दे विच पावां, चाहे मैं बाल्टी दे विच पावां, चाहे मैं किसी वड्डे सारे टब दे विच पावां, सेम अमाउंट ऑफ वाटर, 1 किलो पानी ले ले सपोज, तो पानी की है कि वह जिहड़े भी आपां भांडे दे विच पाने आ वो उहदी ही शेप लै लैंदा आ, उहदी ही शेप लै लैंदा आ। तो कोई भी इदां दा बर्तन या कोई भी इदां दा प्लेस है नहीं कि जिहदे विच आपां पानी पाईए तां उहदी शेप ना लवे। जे मैं कहां मैं गिलास दे विच पानी पाता, गिलास दे विच मैं पानी पाता, जे मैं कहां उहदे गिलास पानी जिहड़ा हैगा उहदे विच एक कॉलम दी तरह खड़ा रहे, मतलब सरफेस नूं टच ना करे, इदां हो नहीं सकदा। तो वट इज एक्सप्लेन इन दिस फर्स्ट की जड़ा वाटर है या लिक्विड है उहदे विच की है कि वॉल्यूम जड़ा हैगा वो कॉन्सटेंट रहिंदा है, वॉल्यूम की है वो चेंज नहीं हुंदा। जे मैं 1 किलो पानी उहदे विच पाता, भांडे दे विच पाता, तां ओह वी और कॉन्सटेंट रहूगा, जे किसी होर दे विच पाता तां कि वो कॉन्सटेंट रहूगा। वाई वॉल्यूम रिमेन कॉन्सटेंट? बिकॉज ऑफ स्ट्रोंग कोहेसिव फोर्सेज बिटवीन द मोलीक्यूल्स। कोहेसिव फोर्सेज की होंदिया ने, जदों कोई दो तरह की अपनी फोर्सेज होंगे ने, वन इज कोहेसिव, अनदर इज एडहेसिव, ADHESIVE, एडहेसिव, जिथे सी ओ पाया को उथे AD पा लो, दैट इज एडहेसिव। कोहेसिव फोर्सेज कि होंदिया ने, जदों कोई पार्टिकल सॉरी जदों भी कोई पदार्थ आ, चाहे लिक्विड आ, सॉलिड आ या गैस आ, कोई भी पदार्थ है, जदों वो मोलीक्यूल्स दे विच आपसी फोर्स ज़्यादा आ, वो फोर्स की आ अपने आपस के बना के रखते हैं, उदों आप कहेंगे कोहेसिव फोर्सेज। जिन्हिया भी ठोस चीज़ा ने, जिन्नी भी कोई चीज़ कंपैक्ट होगी वो आप कहेंगे वो कोहेसिव फोर्स ज़्यादा है, जिन्ने वे पार्टिकल दूर दूर होंगे उन्ना आप कहेंगे वो कोहेसिव फोर्सेज घट ने। सो जड़ा लिक्विड का वॉल्यूम वो कॉन्सटेंट क्यों रहता? क्योंकि वो स्ट्रोंग कोहेसिव फोर्सेज ने मॉलिक्यूल दे विच। एज ए रिजल्ट अ लिक्विड टेक्स द शेप ऑफ कंटेनर इट इज इन एंड इट फॉर्म द फ्री सरफेस ऑफ लार्ज कंटेनर। सो की है कि बिकॉज ऑफ स्ट्रोंग कोहेसिव फोर्सेज बिटवीन द मॉलीक्यूल्स, जड़ा लिक्विड है जिहड़े भी कंटेनर दे विच उहनूं पाया जांदा उहदी शेप लै लैंदा है, चाहे गलास आ, चाहे बाल्टी आ, चाहे वड्डा टब है, जिहड़े विच भी पाओगे उहदी शेप लै लूगा। एंड इट फॉर्म द फ्री सरफेस इन अ लार्जर कंटेनर। फ्री सरफेस कि होंगी आ, जिदा आप गिलास के सपोज मैं वॉटर पाया, पानी पाया, तो जी वो उपरली सतह आ जी ओपन टू एटमोसफेयर आ, जिन्होंने तुम देख सकते हो, जिन्होंने तुम टच कर सकते हो, डैट इज फ्री सरफेस। नैक्सट, अ गैस ऑन द अदर हैंड एक्सपैंड अंटिल इट काउंटरस एनकाउंटरस द वॉल्स ऑफ द कंटेनर एंड फिल्स द इंटायर अवेलेबल स्पेस। हूँ मैं कोई गैस, कोई भी हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कोई भी गैस लै लवा, तो उन्होंने किसी कंटेनर दे विच पावा, कंटेनर ओपन नहीं, बंद कंटेनर, सपोज मैं बंद कंटेनर दे विच पा रहा, जिहड़ी डिमेंशन हैगी है 1 मीटर बाय 1 मीटर बाय 1 मीटर। लैट मी ड्रॉ इट। So what I want to say, suppose I have a container, this red color, consider it as a container. Now I have another container that is double the size of this container. This container has size of 1 meter by 1 meter,
ਇਹਦੀ ਡੈਪਥ ਵੀ ਮੰਨ ਲਓ 1 ਮੀਟਰ ਹੈ। ਇਹ ਮੈਂ ਪਲਾਨ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ, ਉੱਪਰੋਂ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਕੰਟੇਨਰ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਆਹ ਕੰਟੇਨਰ, ਦੂਜਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਟੇਨਰ ਹੈ ਇਹਦੀ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨ ਲਓ ਡਾਇਮੈਂਸ਼ਨਸ ਹੈਗੀਆਂ, ਇਸ ਸਾਈਡ 2 ਮੀਟਰ ਐਂਡ ਇਸ ਸਾਈਡ ਵੀ 2 ਮੀਟਰ, ਅਤੇ ਡੈਪਥ ਵੀ ਇਹਦੀ 2 ਮੀਟਰ ਕੰਸਿਡਰ ਕਰ ਲਓ। ਹੁਣ ਜੇ 1 ਮੀਟਰ ਬਾਏ 1 ਮੀਟਰ ਦੇ ਕੰਟੇਨਰ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਗੈਸ ਪਾਊਂਗਾ, ਸਪੋਜ਼ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦਾ ਪਾਰਟੀਕਲ ਆਫ ਗੈਸ, ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਡੋਟ ਡਰਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਗੈਸ ਕੰਸਿਡਰ ਕਰ ਲਓ। ਜੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ 1 ਮੀਟਰ ਬਾਏ 1 ਮੀਟਰ ਅਤੇ ਜਿਹਦੀ ਡੈਪਥ ਵੀ 1 ਮੀਟਰ ਹੈ, ਇਸ ਕੰਟੇਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਗੈਸ ਪਾਵਾਂਗਾ, ਸਪੋਜ਼ 2 ਕਿਲੋ ਦੀ ਗੈਸ ਪਾਈ ਮੈਂ, ਤਾਂ ਇਹ ਗੈਸ ਕੀ ਕਰੂਗੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਲਿਕੁਇਡ ਆ ਉਹਦੇ ਵਾਂਗੂ ਇਹ ਕੋਈ ਫ੍ਰੀ ਸਰਫੇਸ ਨਹੀਂ ਫੋਰਮ ਕਰੂਗੀ, ਇਹ ਕੀ ਕਰੂਗੀ, ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੋਨੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਇਹ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਇਸ ਕੰਟੇਨਰ ਦੀ ਕਪੈਸਿਟੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਫੁੱਲੀ ਓਕਿਊਪਾਈ ਕਰ ਲੂਗੀ। ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਵੀ ਫ੍ਰੀ ਸਰਫੇਸ, ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਸਰਫੇਸ ਨਹੀਂ ਰਹੂਗੀ ਕੰਟੇਨਰ ਦੀ ਜਿੱਥੇ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗੀ, ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਹਵਾ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਕੋਨਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ, ਸਾਰਾ ਇਹ ਫਿੱਲ ਕਰ ਦੂਗਾ। ਸੇਮ ਜੇ ਮੈਂ 2 ਮੀਟਰ ਬਾਏ 2 ਮੀਟਰ ਦਾ ਸੇਮ ਇਹੀ ਗੈਸ, ਇਹ ਕਿੰਨੀ ਆ 2 kg, ਸੇਮ ਜੇ ਇਹੀ 2 kg ਗੈਸ ਨੂੰ ਮੈਂ 2 ਮੀਟਰ ਬਾਏ 2 ਮੀਟਰ ਦੇ ਕੰਟੇਨਰ ਵਿੱਚ ਫਿੱਲ ਕਰੂੰਗਾ, ਕੰਸੀਡਰ ਦਿਸ ਐਜ ਗੈਸ, ਸੇਮ 2 ਕਿਲੋ ਦੀ ਹੀ ਗੈਸ ਹੈ 2 kg। ਜੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ ਫਿੱਲ ਕਰੂੰਗਾ ਤਾਂ ਵੀ ਸੇਮ ਇਹੀ 2 kg ਗੈਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਅਮਾਊਂਟ, ਇਹ ਵੀ ਇਸ 2 ਮੀਟਰ ਬਾਏ 2 ਮੀਟਰ ਬਾਏ 2 ਮੀਟਰ ਦੇ ਕੰਟੇਨਰ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਿੱਲ ਕਰ ਦਊਗੀ। ਕੋਈ ਵੀ ਕੋਨਾ ਇਸ ਕੰਟੇਨਰ ਦਾ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਗੈਸ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਸੋ ਵਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਬਿਟਵੀਨ ਲਿਕੁਇਡ ਐਂਡ ਗੈਸ ਇਨ ਟਰਮਸ ਆਫ ਕੰਟੇਨਰ, ਵੀ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੰਟੇਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਲਿਕੁਇਡ ਕੀ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਕੰਟੇਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿੰਨਾ ਉਹਦਾ ਵੋਲੀਅਮ ਹੈਗਾ ਉਹ ਓਨੇ ਹੀ ਵੋਲੀਅਮ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਆਪਣੀ ਸਪੇਸ ਕੈਰੀ ਕਰਦੀ ਆ, ਸੋਰੀ ਕੰਟੇਨ ਕਰਦੀ ਆ ਜਾਂ ਓਕਿਊਪਾਈ ਕਰਦੀ ਆ। ਗੈਸ ਕੀ ਆ, ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਵੋਲੀਅਮ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਤੁਸੀਂ 1 ਮੀਟਰ ਬਾਏ 1 ਮੀਟਰ ਬਾਏ 1 ਮੀਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਲਓਗੇ ਤਾਂ ਵੀ ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਪੇਸ ਓਕਿਊਪਾਈ ਕਰ ਲੂਗਾ, ਜੇ 2 ਮੀਟਰ ਬਾਏ 2 ਮੀਟਰ ਦੇ ਪਾ ਲਓਗੇ ਤਾਂ ਵੀ ਸਪੇਸ ਓਕਿਊਪਾਈ ਕਰ ਲੂਗਾ ਸਾਰੀ, ਜੇ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, 1 ਮੀਟਰ ਬਾਏ 1 ਮੀਟਰ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਵੀ ਸਪੇਸ ਓਕਿਊਪਾਈ ਸਾਰੀ ਕਰੂਗਾ, ਜੇ 2 ਮੀਟਰ ਬਾਏ 2 ਮੀਟਰ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਕੰਟੇਨਰ ਕੈਰੀ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਵੀ ਇਹ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਸਪੇਸ ਓਕਿਊਪਾਈ ਕਰ ਲੂਗਾ। ਹਵਾ, ਮੈਂ ਹਵਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਪਿਆ। ਸੋ ਕਲੀਅਰ, ਲੈਟ ਮੀ ਕਲੋਜ਼ ਦਿਸ। ਸੋ ਹੇਅਰ ਵੀ ਆਰ, ਵਟ ਆਈ ਵਾਸ ਡਿਸਕਸਿੰਗ, ਲਿਕੁਇਡ ਐਂਡ ਗੈਸਿਸ, ਯਾ। ਸੋ ਲਿਕੁਇਡ ਕੀ ਹੈ, ਲਿਕੁਇਡ ਦੀਆਂ ਕੋਐਸਿਵ ਫੋਰਸਿਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਹੁਣ ਕਿਉਂ ਕਿ ਲਿਕੁਇਡ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਕੀ ਆ, ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਟੇਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਈਏ ਉਹ ਇਕੱਲਾ ਕੋਨਾ ਕੋਨਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਭਰਦਾ ਹੈਗਾ, ਕਿਉਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਹ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ, ਆਈ ਐਮ ਅੰਡਰਲਾਈਨਿੰਗ ਦਾ ਰੀਜ਼ਨ, ਕੋਹੈਸਿਵ ਫੋਰਸ, ਜਿਹੜਾ ਲਿਕੁਇਡ ਹੈ ਉਹਦੀਆਂ ਕੋਹੈਸਿਵ ਫੋਰਸਿਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਕੋਹੈਸਿਵ ਫੋਰਸਿਸ ਕੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕੋਈ ਵੀ ਪਦਾਰਥ ਆ ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਮੋਲੀਕਿਊਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਅਟਰੈਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਆਪਣੇ ਹੀ ਮੋਲੀਕਿਊਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਟਰੈਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਹੈਸਿਵ ਫੋਰਸਿਸ। ਹੁਣ ਮੂਹਰੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸਟਰੋਂਗ ਵਰਡ ਲਾਤਾ, ਇੱਥੇ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਸਟਰੋਂਗ ਵਰਡ, ਲੈਟ ਮੀ ਫਸਟ ਰਿਪੀਟ ਦ ਕੋਹੈਸਿਵ ਫੋਰਸਿਸ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਹੈਸਿਵ ਫੋਰਸ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਕਿਉਂ ਜਿਹੜਾ ਲਿਕੁਇਡ ਆ ਕੰਟੇਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜੇ ਮੈਂ ਲਿਕੁਇਡ ਪਾ ਦੇਵਾਂ ਸੇਮ ਅਮਾਊਂਟ ਦਾ, 1 ਕਿਲੋ ਗੈਸ ਲੈ ਲਓ, 1 ਕਿਲੋ ਲਿਕੁਇਡ ਲੈ ਲਓ, ਵੈਸੇ ਗੈਸ ਲੀਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਜ਼ਰ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਕੇਜੀ 'ਚ ਕੰਸਿਡਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, 1 kg ਜੇ ਮੈਂ ਲਿਕੁਇਡ ਲੈ ਲਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜੇ ਮੈਂ ਕੰਟੇਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਤਾਂ ਕੀ ਆ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਵੋਲੀਅਮ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ, ਉਹਦਾ ਵੋਲੀਅਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆਲਮੋਸਟ ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਤੋ ਆਪਣੇ ਵੋਲੀਅਮ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਉਹ ਸਪੇਸ ਓਕਿਊਪਾਈ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਕੰਟੇਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਇਹ ਕੀ ਆ, ਇਟ ਡਜ਼ਨਟ ਮੈਟਰ, ਜੇ ਤਾਂ
पूरा वॉल्यूम, कंटेनर का वॉल्यूम इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ वाटर, तो वह दोनों की आ मतलब लिक्विड के कंटेनर नू फिल कर देगा। बट जे वेरी कर दिया तो की आ वो मतलब लिक्विड का वॉल्यूम जोड़ा है कॉन्सटेंट रहता है। क्लीयर? क्यों? वह रीजन की आ कोहेसिव फोर्स। इफ यू यू हैव टू क्लीयर द कंसैप्ट ऑफ कोहेसिव फोर्स। कोहेसिव फोर्स की आ कोई भी पदार्थ आ और जेडे मोलीक्यूल ने छोटे छोटे पार्टीकल ने उन्होंने आपसी जी खिच आपसी अट्रैक्शन आनी आ दैट इज कोहेसिव फोर्स। आपसी अट्रैक्शन कोहेसिव फोर्स कहा गया। हूँ किसी किसी के पदार्थों के कोहेसिव फोर्स घट होंगी आ, किसी पदार्थों कोहेसिव फोर्स ज़्यादा होंगी आ। लिक्विड की कोहेसिव फोर्स एज कंपेयर टू गैस बहुत ज़्यादा आ। लिक्विड दी कोहेसिव फोर्स एज कंपेयर टू गैस ज़्यादा आ। हुण गैस दी जिहड़ी कोहेसिव फोर्स आ, हुण क्यों गैस जिहड़ा हैगा किसी भी कंटेनर दे विच पाओ उहदा कला कला कोना फिल कर दिंदा है। कले कले कोने दे विच गैस पहुँच जाती है, चाहे वह एक मीटर बाय एक मीटर बाय एक मीटर का, चाहे वह दो मीटर बाय दो मीटर बाय दो मीटर का आ, चाहे तीन मीटर बाय तीन मीटर का तीन मीटर का आ, चाहे वह तो भी वड्डा आ, चाहे एक मीटर वाले तो भी बहुत छोटा आ, वह हरेक कंटेनर नू पूरी तरह फिल कर दूगा। क्यों? क्योंकि वो जिहड़े मोलीक्यूल्स ने उन्होंने गैप बहुत ज़्यादा आ, वो मोलीक्यूल्स जिहड़े हैगे उन्हां च आपसी जिहड़ी खिच आ बहुत घट आ, इस करके की आ गैस कंटेनर दे कल्ले कल्ले कोने नू फिल कर दिंदी है। क्लीयर? जिहड़ा फिफ्थ पॉइंट है उहदे विच वी इही लिखा, दिस इज़ बिकॉज, क्यों कंटेनर नू फिल कर दिंदी आ, द बिकॉज द गैस मोलीक्यूल्स आर वाइडली स्पेस्ड एंड द कोहेसिव फोर्सेज बिटवीन दैम आर वेरी स्मॉल। ठीक है, कोहेसिव फोर्सेज बिटवीन दैम आर वेरी स्मॉल। कोहेसिव फोर्सेज आर वेरी स्मॉल। इत्थे की आ लिक्विड दे केस विच की आ कोहेसिव फोर्सेज की ने स्ट्रोंग ने। लिक्विड दे केस विच कोहेसिव फोर्स स्ट्रोंग ने, ते गैस दे केस विच की आ कोहेसिव फोर्स वेरी स्मॉल आ, बहुत घट आ। उहदे आपसी मोलीक्यूल्स की अट्रैक्शन जिहड़ी हैगी आ, खिच जिहड़ी हैगी आ, वह बहुत घट आ। जबकि लिक्विड दे विच कई उल्टा आ, उहदे जिहड़े आपसी मोलीक्यूल्स ने उहनां दी जिहड़ी खिच आ अट्रैक्शन आ बहुत ज़्यादा आ। इस करके गल याद रखनी आ कि लिक्विड जिहड़ा हैगा उहदा वॉल्यूम हमेशा कॉन्सटेंट रहिंदा, गैस का वॉल्यूम वेरी करता है। गैस का वॉल्यूम कॉन्सटेंट नहीं, सेम अमाउंट होगा। जिवें जे एक किलो मैं लिक्विड लै लाँ, उहनूं जे मैं वॉल्यूम देखा तो वह चेंज नहीं होगा, चाहे मैं जिहड़े मर्जी कंटेनर दे विच पा दां। जिहड़ा गैस आ उहदा कोई वॉल्यूम स्पैसीफिक नहीं हैगा कि हाँ गैस का आही एक किलो गैस का आही वॉल्यूम होगा, वो कंटेनर टू कंटेनर वेरी करता। क्लीयर? अनलाइक लिक्विड गैसिज कैनोट फॉर्म अ फ्री सर्विस एज आई डिस्कस्ड अर्लीयर, कि जिहड़ियां गैसिज ने जिदा तुसी ग्लास दे विच पानी पाउंदे हो तो पानी दे उपर एक सरफेस फॉर्म हुंदी जिहनूं तुसी हाथ ला सकदे हो, टच कर सकदे हो, देख सकदे हो, जिहड़ी कि एटमोसफेयर दे कॉन्टैक्ट विच हुंदी आ, फ्री सरफेस आ। ठीक है, एक मीडियम गैस, फ्री सरफेस की है, एक मीडियम आ जिहड़ी कह लो लिक्विड नूं जिथे एंड हो जाता वा लिक्विड का तो शुरुआत हो जाती है एटमोसफेयर की हवा की, वनू आप फ्री सर्फिस कह दें, एक लेयर बन जाती है। गैस के केस में इदा कुछ नहीं होंगे, जे मैं खुले कंटेनर गैस पा भी देव की है बाहर निकल खिंड जूगी, जिदा मैं थोड़ा कहा कि वह गैस जी है वो जिन्ना उन्होंने स्पेस दई जाऊंगे उन्हें उन्नी ही ऑक्यूपाई कर लेनी है, वो भी बाहर आ जानी है, कोई स्पेस नहीं बनानी उन्हें, कोई लेयर फ्री सर्फिस जिदा आप जिमें अपन विजिबल हों ना वाटर के केस में जो आप ग्लास के पानी पा दें कि हाँ इतने तक पानी आ, उदा तुम देख के कह नहीं सकते, दिखता ही नहीं है कि हाँ इतने तक गैस आ, इदा की कोई सरफेस जी है गैस के केस में फॉर्म नहीं होंगी। सो लैट मी ब्रीफ फॉर समराइज इट, कि है
जिहड़ा पदार्थ है, आ सारी स्लाइड मैं दोबारा तो एक बार रिपीट करन लग्या कि पदार्थ तीन स्टेजा विच पाया जाता है। पहला हैगा सॉलिड, दूजा हैगा लिक्विड, तीजा हैगा गैस। पंजाबी दे विच ठोस, तरल ते हवा, इन्हां तिना रूपां दे विच कोई भी पदार्थ जिहड़ा हैगा अपना एग्जिस्ट करता है। हुण आपां फलूड किहनूं कहिंदे आ, कोई भी पदार्थ जे गैस यानी कि हवा जां लिक्विड तरल, तरल या हवा के रूप में कोई भी पदार्थ जो अपना एग्जिस्ट करता वा तो उन्होंने आप फ्लूइड कहने। लिक्विड की है, सॉरी एक है करैक्टरिस्टिक ने लिक्विड के गैस दी। हुण लिक्विड की है, वो जो मोलीक्यूल्स ने वो मूव हो सकते हैं एक दूजे रिलेटिवली, बट वो वॉल्यूम जोड़ा है कॉन्सटेंट रहता है। गैस के भी मोलीक्यूल मूव हो सकते हैं, लिक्विड दोनों के एक कॉमन चीज़ है कि एक दूजे के मोलीक्यूल मूव हो सकते हैं, बट वो लिक्विड के मूव होने का दायरा फिक्स है। वो इन्ने ही वॉल्यूम एक फिक्स है वॉल्यूम, जिन्ना भी एक किलो का जिवें वाटर है, जिवें ग्लास है, ठीक है, ग्लास के भी वॉल्यूम मूव होंगे रहते, जो तुम उंगली घुमाओ तो वो मोलीक्यूल मूव होंगे ने, बट वो उन्ने ही फिक्स दायरे के मूव होंगे ने, जिन्ना भी ताड़ा तुसी ग्लास के पानी का लैवल बनया हुआ है जी फ्री सरफेस तक है, वो तो बाद मूव नहीं होंगे। वॉल्यूम रिमेन कॉन्सटेंट बिकॉज ऑफ द स्ट्रोंग, क्यों कॉन्सटेंट हुंदा वॉल्यूम, बिकॉज ऑफ स्ट्रोंग कोहेसिव फोर्स जी, और कोहेसिव फोर्स ने वो बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग ने। एज ए रिजल्ट ऑफ लिक्विड टेक्स द शेप ऑफ कंटेनर इट इज इन एंड इट फॉर्म द फ्री सरफेस इन अ लार्जर कंटेनर। वॉल्यूम कॉन्सटेंट होने करके प्लस स्ट्रोंग कोहेसिव फोर्स होने करके लिक्विड जिहड़े भी बर्तन के पाया जाता उसकी शेप लै लैंदा आ, तो एक फ्री सरफेस फॉर्म करता इन लार्जर कंटेनर। मतलब की आ कि वो कंटेनर जिन्हों का वॉल्यूम लिक्विड तो ज़्यादा है। हुण जे ऑबवियस जी गल है, जे अपन कोई पानी, मैं एक किलो पानी अद्धा किलो के ग्लास के पाँना है तो वह बाहर आ जाएगा, तो उत्थे फ्री सरफेस नहीं फॉर्म होगी, क्लीयर। और अ गैस ऑन द अदर हैंड एक्सपैंड अंटिल इट एनकाउंटर द वॉल ऑफ द कंटेनर एंड फिल द इंटायर अवेलेबल स्पेस। गैस की आ वो एक्सपैंड, जो किसी भी मैं कंटेनर में पाऊँगा वो एक्सपैंड ही होंगी रहेगी, कदों तक जदों तक वह कला कला जो कोना जिन कली कली स्पेस कंटेनर की फिल नहीं कर दी, चाहे वह छोटा है चाहे व्डा है, वो एक्सपैंड होंगी रहेगी। दिस इज बिकॉज द गैस मोलीक्यूल्स आर वाइडली स्पेस एंड द कोहेसिव फोर्सेज बिटवीन दैम आर वेरी स्मॉल। क्यों होंगे इदा? क्योंकि जोड़े गैस के मोलीक्यूल जोड़े है वो बहुत ज़्यादा वाइडली स्पेस होंगे ने, बहुत दूर दूर होंगे ने, तो उन्होंने जी कोहेसिव फोर्स होंगी बहुत ज़्यादा घट होंगी। अनलाइक लिक्विड गैसिज कैन नॉट फॉर्म अ फ्री सरफेस। लिक्विड के आंगू गैस जी है, हवा जी है, वह फ्री सरफेस नहीं फॉर्म करती, क्लीयर। नाउ मूव ऑन टू नैक्सट स्लाइड। नैक्सट इज डिफरेंस बिटवीन लिक्विड एंड गैसेज। लिक्विड से गैसेज के विच डिफरेंस की है। अंटिल नाउ, टिल नाउ वी आर क्लीयर अबाउट वट इज फ्लूइड, वट इज मकैनिक एंड वट इज फ्लूइड मकैनिक। लिक्विड के की करैक्टरिस्टिक्स ने, गैसेज के की करैक्टरिस्टिक्स ने, जनरल इन जनरल जो आप ऑब्जर्व करते हैं। हूँ दोनों में डिफरेंस की है। फस्ट डिफरेंस की है, अ लिक्विड मास हैज अ डेफिनेट वॉल्यूम बट नो शेप, इट टेक्स द शेप ऑफ अ कंटेनर इन विच इट इज कंटेन्ड। वट इट मीन्स, कोई भी लिक्विड मास, एक किलो दो किलो कोई भी मैं लिक्विड मास लिया, उदा एक डेफिनेट वॉल्यूम तो हुंदा बट कोई डेफिनेट शेप नहीं हुंदी। शेप मतलब जिदा कोई तुसी लक्कड़ लै लो, लक्कड़ जो मैं वड देवां, लक्कड़ का एक पीस लै लाँ, उहदी कोई शेप हुंदी आ, चाहे इररेगुलर होवे। आपां इह नहीं कहिंदे कि हाँ ट्रायंगल आ, रैक्टेंगल आ, सॉरी क्यूबिकल आ, स्फेयर आ, और पिरामिड टाइप आ, इदा की कोई शेप लिक्विड की नहीं होंगी। लिक्विड की आ, मैं कितने भी पाता वो उदा ही शेप लैन, स्पैसीफिक शेप नहीं होंगी। हूँ जो मैं कह एक किलो लिक्विड की आही शेप होगी, नहीं, इट कैन बी एनी शेप। लिक्विड का की आ, की कह रहा इस पॉइंट के कोई डेफिनेट वॉल्यूम तो हो सकता, कोई स्पेस, कोई थां, यह हो सकता कि वह थां कि घेरती है, ये फिक्स हो सकता लिक्विड मास का। जे मैं लिक्विड मास फिक्स करदा, एक किलो मास में मैं ये कह सकता वो इन्नी जगह घेरूगा,
बट मैं ये नहीं कह सकता केड़ी शेप च जगह घिरूगा, रैक्टेंगल शेप जिहड़े भी बर्तन की शेप होगी ओरी शेप ले लूगा, इट टेक द शेप ऑफ कंटेनर इन विच इट इज कंटेन। हुण गैस दे विच की आ, गैस मास हैज नाइदर डेफिनेट वॉल्यूम नोर शेप। गैस का की आ, जे उहदा मैं 1 किलो का मास ले लूँगा, 1 किलो मास का सेम मास का ना तो वॉल्यूम फिक्स होगा ना शेप। अ गैस इज कंप्लीटली फिल्ड अप द कंटेनर विच कंटेन्स इट। गैस की आ उस कंटेनर नूं इह कंप्लीटली फिल कर दिंदी आ जिहदे विच इहनूं कंटेन किया जाता, कोई भी कंटेनर हो चाहे छोटा व्डा वट एवर इट इज। हुण इत्थे दोनों विच डिफरेंस की आ, लिक्विड का डेफिनेट वॉल्यूम हैगा गैस का नहीं हैगा, लिक्विड की भी डेफिनेट शेप नहीं हैगी गैस की भी नहीं हैगी। लिक्विड की मतलब कोई एक चीज़ हैगी डेफिनेट वॉल्यूम हैगा लिक्विड का, गैस की दोनों नहीं हैगी, ना कोई डेफिनेट वॉल्यूम आ ना कोई डेफिनेट शेप आ। क्लीयर। सैकेंड पॉइंट, लिक्विड फॉर्म अ फ्री सरफेस और एन इंटरफेस सैपरेटिंग इट फ्रॉम द एटमोसफेयर। लिक्विड्स की आ एक फ्री सरफेस फॉर्म करते हैं, आ जिदा पिक्चर दे शो किया हो हेयर, दिस इज द फ्री सरफेस, द ब्लू लाइन आई ड्रॉ। लिक्विड की है कोई फ्री सरफेस फॉर्म कर, जिथे भी होंगे जो स्टिल होंगे ने जो स्टिल ना भी होने, कोई एक फ्री सरफेस होंगी इन्हों की, फ्री मतलब जिते कोई बाउंड नहीं होंगे, जी ओपन टू एटमोसफेयर होंगी। लिक्विड फॉर्म ऑफ फ्री सरफेस और एन इंटरफेस सैपरेटिंग इट फ्रॉम एटमोसफेयर। क्लीयर। अ फ्री सरफेस इज ऑलसो फॉर्म इफ द वॉल्यूम ऑफ द कंटेनर इज ग्रेटर दैन दैट ऑफ द लिक्विड। जिहड़ी फ्री सरफेस आ उदों भी फॉर्म हुंदी आ जदों वॉल्यूम ऑफ द कंटेनर ज़्यादा होगा लिक्विड दे वॉल्यूम नालों। एज आई एक्सप्लेन अर्लीयर, कोई ग्लास आ, हुण ग्लास दे विच आपां ग्लास दा जिन्नी हाइट आ उस तों घट पानी पावांगे तां फ्री सरफेस फॉर्म होगी। क्लीयर। नाओ सेकेंड पॉइंट ऑफ गैसेज, गैसेज डू नॉट फॉर्म अ फ्री सरफेस एज यू कैन सी इन दिस रेक्टेंगुलर फॉर्म ऑफ बॉक्स, कंसिडर इट एज अ बॉक्स। आ कोई बॉक्स आ कोई डब्बा आ जिहदे विच गैस के मोलीक्यूल्स ने, आ डॉट डॉट जिन्ने भी बिंदियां कालियां जी दिख रही ने तुहानू इह की ने गैस के मोलीक्यूल्स ने। हुण गैस के केस दे विच की आ जिहड़े भी कंटेनर दे विच पाओ एक कला कला कोना उहदा फिल कर दिंदा, कली कली जिहड़ी जगह हैगी उहदी फिल कर दिंदा, इहदे केस दे विच कोई फ्री सरफेस नहीं फॉर्म हुंदी। क्लीयर। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट की आ, लेट मी डिलीट इट द ब्लू लाइंस। थर्ड पॉइंट की है, लिक्विड कैन बी कंसीडर्ड एज incompressible for all practical purposes. Compressible ते incompressible दो words ने। incompressible ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦਬਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਕੰਪਰੈਸ ਮਤਲਬ ਦਬਾਉਣਾ, ਕੰਪਰੈਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਦਬਾਉਣਾ। incompressible ਮਤਲਬ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਬਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, compressible ਮਤਲਬ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹਨੂੰ ਦਬਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਲਿਕੁਇਡਸ ਕੀ ਨੇ, incompressible ਨੇ ਅਤੇ ਗੈਸਿਸ ਕੀ ਆ, compressible ਹੈ। ਲਿਕੁਇਡਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦਬਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਕੰਟੇਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ, ਕੋਈ ਬਾਲਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ, ਉੱਪਰੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਪਲੇਟ ਲੈ ਕੇ ਕੁਛ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਪੂਰੇ ਬਾਲਟੀ ਦੇ ਡਾਇਆ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਸਿੰਪਲ ਰੈਕਟੈਂਗ ਇੱਕ ਸਿਲੰਡਰ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰ ਲਓ, ਲੈਟ ਮੀ ਡਰਾ ਇਟ। Let me clear this. So what I'm saying, कोई मैं कंटेनर ले लिया,
Let me use this. सपोज आ कोई कंटेनर आ जिहदे विच इस लैवल तक पानी है, इस लैवल तक, ठीक है। हुण जदों मैं इस लैवल तक कोई चीज़ रखूँगा, कोई भी किसी भी बाय एनी मीनस आ ब्लू कलर दा, सपोज कोई कंप्रेसर है, ब्लू कलर दा कोई कंप्रेसर है, सॉरी येलो कलर दा आ कोई कंप्रेसर है, ये कोई कंप्रेसर है, ये ना मैं इनू कंप्रेस करने की कोशिश कर रहा। जो मैं इनू कंप्रेस करूँगा तो यह कंप्रेस नहीं होगा। जे मैं इस ग्लास के पानी पाया, इतने दिस इज ऑल वाटर, ये सारा की है, ये सारे कितने पानी पानी है या कोई भी तरल वस्तु, कोई भी तरल है। जो मैं इनू कंप्रेस करूँगा तो यह कंप्रेस नहीं होगा। So that's why liquids are what? Liquids are incompressible. While gas, क्यों incompressible ने? इहदा की कारण है? Same. जिवें कि तुहानूं पहला सी जिहड़ा पहला पॉइंट सीगा कि लिक्विड की आ, लिक्विड ये कोशिश करते हैं कि उन्हां दा जिहड़ा वॉल्यूम है वो कॉन्सटेंट रहे। गैस की आ, गैस गैस नूं कोई परवाह नहीं, उहदा वॉल्यूम कॉन्सटेंट रहे ना रहे। गैस सिंपल लॉजिक इज कोहेसिव फोर्स और वॉल्यूम कॉन्सटेंट, यू कैन आइदर ऑफ इट यू कैन रिमेंबर। लिक्विड क्यों नहीं कंप्रेस होंगे? क्योंकि वह चाहते ने कि उन्होंने जी जगह आ वो कोई होर ना लै जाए, ठीक है। गैस में कोई परवाह नहीं हैगी, कोई गैस जगह लेंदा, कोई छड़दा, कोई परवाह नहीं हैगी। क्लीयर? ओके, सो लिक्विड आर इनकंप्रेसिबल, गैसिज आर कंप्रेसिबल। गैसिज नू दबाया जा सकता क्योंकि गैसिज का की है, कोई डेफिनेटर वॉल्यूम नहीं है। गैसिज कैन चेंज देयर वॉल्यूम अकॉर्डिंगली, प्रेशर दे अकॉर्डिंग। तो गैसिज की है, जो उन्होंने प्रेशर लाया जाए तो उन्होंने वॉल्यूम चेंज हो जाता, बट लिक्विड का प्रेशर दे अकॉर्डिंग वॉल्यूम चेंज नहीं हों। फोर्थ पॉइंट, लिक्विड्स हैव हाई स्पेसिफिक मास, गैसेस हैव वेरी लो स्पेसिफिक मास। व्हाट इज स्पेसिफिक मास? एक तो होंगे मास, मास मतलब मैटर, एक किलो पानी, दो किलो पानी, एक किलो गैस, दो किलो गैस, इसका मास। हुण जो स्पेसिफिक वर्ड आ गया मूहरे, उहदा मतलब की आ स्पेसिफिक मास जो भी पूछा जाए तुहानू। So let us discuss about it. What is specific mass? Let me clear it. Specific mass ki hai? आ कोई बॉक्स है, सेम मैं एक होर बॉक्स लिया। हुण इहदे विच मैं की भरता? इहदे विच जिहड़ा पहला बॉक्स है इधर वाला, इहदे विच मैं भरता वाटर पानी, ते दूजे बॉक्स दे विच एयर या कोई भी होर मटीरियल, चलो एयर कह लो, या मैं कोई होर मटीरियल लै लवा वाटर दी जगह, एनी अदर मटीरियल, लिक्विड ऑयल,
इस मैं तेल पाता कोई भी सरों का तेल पाता सपोज हूँ ये की पाता मैं वाटर इस बॉक्स के इस बॉक्स के मैं पाता ऑयल दोनों सेम बॉक्स ने दोनों की आ बोथ बॉक्सिज हैव बोथ बॉक्सिज हैव सेम वॉल्यूम दोनों बॉक्सिस का वॉल्यूम जोड़ा है कॉन्सटेंट आ सेम आ जिन्ना एदा वॉल्यूम आ वॉल्यूम मतलब की इंदा जिन्हें नहीं पता वॉल्यूम मतलब इंदा जगह स्पेस दे विच एदी भी उन्नी जगह आ एदी भी उन्नी जगह या डायमेंशन कह लो आ डब्बा जोड़ा है ये भी एक मीटर बाय एक मीटर का आ वाला डब्बा भी एक मीटर बाय एक मीटर का आ सो ये दोनों डब्बे सेम ने ठीक है क्लीयर इन्हों दोनों डब्बे की डिमेंशन जी है सेम आ हूँ मेरा सवाल है कि ये जो मैं पानी पाव तो यद कि वजन होगा ये जो मैं पानी पाव तो यदा सॉरी ऑयल पाव तो कि वजन होगा एबसल्यूटली जाहर जी गल है कि दोनों का वॉल्यूम डिफरेंट होगा सॉरी वेट या मास आई शुड यूज द वर्ड मास जे मैं इस डब्बे दे विच एक मीटर बाय एक मीटर बाय एक मीटर के डब्बे विच पानी पाना उदा जिहड़ा मास आ वह कुछ होर होगा सेम एक मीटर बाय एक मीटर बाय एक मीटर के डब्बे दे विच जे मैं ऑयल पाना तेल पाना सरों का तेल पाना उदा मास कुछ होर होगा सपोज आई एम यूजिंग जस्ट रैंडम वर्ड टू मेक यू अंडरस्टैंड जस्ट 1000 के जी एंड हेयर आई एम यूजिंग वर्ड 750 के जी सपोज जस्ट रैंडम वर्ड वी विल ऑल्सो डू द न्यूमेरिकल प्रॉब्लम बट बिफोर दैट यू नीड टू क्लीयर द कॉन्सैप्ट वट इज स्पैसीफिक मास हूँ की है स्पैसीफिक मास किस जदों मैं जगह फिक्स करती ठीक है एक मीटर बाय एक मीटर बाय एक मीटर का एक डब्बा फिक्स करता वो मैं पानी पा के देखना कि मैं तेल पा के देखना कि मैं कैरोसीन पा के देखना कि मैं कोई भी मटीरियल तुम एक फिक्स स्पेस के जो पाने होने कहते हैं स्पैसीफिक मास क्लीयर तो वॉटर का स्पैसीफिक मास की आ 1000 के जी ऑयल का स्पैसीफिक मास की आ 750 के जी इस तरह गैस का भी कोई स्पैसीफिक मास होगा क्लीयर सो लेट्स डिस्कस बैक इट लिक्विड्स कैन बी कंसिडर्ड एज इनकम्प्रेसिबल फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पज गैसेज आर कंप्रेसिबल फोर्थ पॉइंट लिक्विड हैव हाई स्पैसीफिक मास हाई का मतलब की आ हम जिदा मैं तुम्हें दसिया किड़े लिक्विड ने जे उन्होंने एक मीटर बाय एक मीटर बाय एक मीटर के डब्बे कोई स्पैसीफिक मा स्पेस वाले डब्बे मैं पाऊँगा उन्हों का मास ज़्यादा होगा गैस में जे मैं एक मीटर बाय एक मीटर बाय एक मीटर के डब्बे पाऊँगा क्योंकि इन्हों का कोई डेफिनेट वॉल्यूम नहीं हुंदा इन्हों जगह का कोई लेना देना नहीं इन्हों का बहुत घट हुंदा 10 किलो 20 किलो सेम डब्बे जे लिक्विड का भार लोगे वो 700 to 1000 किलो के होगा सेम डब्बे जे मैं गैस पाऊँगा वो 20-30 किलो होगा क्लीयर इनू कहने आपां हाई स्पैसीफिक मास लो स्पैसीफिक मास हुण प्रैशर एंड टैंपरेचर पंजवां पॉइंट प्रैशर एंड टैंपरेचर चेंजेस हैव प्रैक्टिकली नो कंसीडरेबल इफेक्ट ऑन द वॉल्यूम ऑफ अ लिक्विड ठीक है सेम पॉइंट आपां गैस का भी पढ़ लें दैन डिस्कस करांगे अ गैस एक्सपैंड्स इनफाइनाइटली इन द एबसेंस ऑफ प्रैशर एंड कंट्रैक्ट्स इजीली अंडर प्रैशर देखो हर पॉइंट दे विच रीजन जिहड़ा हैगा कोई भी चीज़ है यही बनता एक तो याद रखना कोई भी जो ताडे पॉइंट अगे भी डिस्कस करांगे इहदे विच भी उही रीजन बनता पिया कि लिक्विड जिहड़े हैगे आ वो अपना वॉल्यूम चेंज नहीं करना चाहते गैसिज ना कोई मतलब नहीं गैसिज का लिक्विड चें वॉल्यूम चेंज होवे ना होवे दे डोंट केयर अबाउट इट लिक्विड की आ अपना वॉल्यूम मेनटेन करके रखते हैं एक पहली गल वॉल्यूम रिलेटिड दूजी गल लिक्विड के जोड़े है मोलीक्यूल्स ने उन्होंने जी कोहेसिव फोर्स आ वो बहुत ज़्यादा आ गैसेज की वह भी नहीं हैगी बहुत घट आ मोलीक्यूल की आपसी फोर्स
गैसेस दे केस दे विच बहुत घट आ, उहदे अपने पार्टिकल्स नाल नहीं बनदी। हुण पंजवा पॉइंट की कहिंदा पिया, प्रेशर एंड टैंपरेचर चेंजेस हैव प्रैक्टिकली नो कंसीडरेबल इफेक्ट ऑन द वॉल्यूम ऑफ ए लिक्विड। कोई लिक्विड का वॉल्यूम आ उहदे उत्ते प्रेशर ते टैंपरेचर दे चेंज होण दा कोई फर्क नहीं पैंदा। जे मैं प्रेशर वधाता तां वी उहदा वॉल्यूम चेंज होणा, इह आपां थर्ड पॉइंट डिस्कस किया कि लिक्विड इनकंप्रेसीबल ने, चाहे मैं उन्होंने दबा पाव उत्ते दबा पाव जिन्ना मर्जी मैं उत्ते दबा पा दाँ तो कि वॉल्यूम चेंज नहीं होगा। सेम टैंपरेचर, जे मैं टैंपरेचर वधा देव भी गैस लिक्विड के वॉल्यूम से कोई फर्क नहीं पेगा। क्लीयर, टैंपरेचर घटा वधा कोई फर्क नहीं पेगा, बहुत घट फर्क पैंदा है। बॉयलिंग के दौरान फर्क पैंदा है कि वह भी जे आप उत्ते ढक्कन ला दिए तां की आ जे उपरली सरफेस कवर कर दिए तां भी फर्क नहीं पेगा। बॉयलिंग के दौरान जे आप टैंपरेचर वधा दें लिक्विड का की आता फर्क पैंदा, बट एज आई रोट हेयर प्रेजेंटेशन भी लिखा टैंपरेचर चेंजेस हैव प्रैक्टिकली नो कंसीडरेबल इफेक्ट। कंसीडरेबल इफेक्ट नहीं होंदा। अ गैस एक्सपैंड्स infinitely in the absence of pressure and contracts easily under pressure. ਜਿਹੜੀ ਗੈਸ ਆ ਉਹ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੀ ਅਣਹੋਂਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਬਸੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਫਾਈਨਾਈਟਲੀ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਹੱਦ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇੰਨਾ ਐਕਸਪੈਂਡ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕੰਟਰੈਕਟ ਈਜ਼ੀਲੀ ਅੰਡਰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ। ਅਤੇ ਗੈਸ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਉਹ ਦੱਬ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਫਰਕ ਕੀ ਪੈਂਦਾ ਜੋ ਕਿ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ कि जदों प्रैशर घट हो तां गैस की आ जिहड़े कंटेनर दे विच कंटेन की गई उहदियां कंधां ते भार नहीं पाउंदी, या कह लो फोर्स नहीं लगाउंदी, दबाव नहीं पाउंदी। जदों उत्ते प्रैशर ज़्यादा होवे कंट्रैक्ट किया होवे तां गैस जिहड़ी हैगी आ उह उहदियां कंधां ते असर पाउंदी आ कंटेनर दी, क्योंकि गैस हमेशा एक्सपैंड होण दी कोशिश करदी आ। सिंपल एग्जाम्पल तुसीं गुब्बारे दी लै सकदे हो। गुब्बारे दे विच जदों आपां हवा घट भरीए, जो आप गुब्बारे दे विच हवा घट भरते हैं तो तुम देख सकते हो कि गुब्बारा ऑब्जर्व किया होना कि गुब्बारे नूं आपां बलून नूं आपां बहुत ईजीली प्रेस कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा प्रेस कर सकते हैं तो वह फुटदा नहीं। बट जो उहदे बलून नूं मैं बहुत ज़्यादा फिल करता, बहुत ज़्यादा फिल करता तो तुम जो बाहरों प्रेस करने की कोशिश करोगे तो बहुत हार्डली प्रेस होंदा है। कई बार जो तुम बहुत जे बहुत ज़्यादा विगरसली बहुत हार्डली प्रेस करोगे बलून नूं तो फट भी सकता है। क्यों इदा क्यों होंगे? क्योंकि बलून की जी वॉल्स ने लेयर है वो एक कैपैसिटी है प्रैशर बेयर करने की। जो बलून चीज हवा भरते हो एक और बलून की लेयर की जोड़ा बलून जोड़े भी मटीरियल बने वो एक लिमिट आ कि इन्ना वो प्रैशर सह सकता है, उस तो बाद वो फट जूगा। So sixth point is example of liquids. First is water, second is oil, third is mercury, etc. कोई भी जड़ियाँ चीज़ा तरल दे विच ने उन्हें तुसी लिक्विड कह सकते हो। गैसेज दे विच की है एयर, अमोनिया या होर कोई भी चीज़ा जड़ियाँ गैस फॉर्म दे विच ने। क्लीयर, नाउ कम्स टू टाइप्स ऑफ फ्लूइड। Let me first make clear to you, there are so many properties of fluid mentioned in types of fluid. So, we will discuss in the further classes, but now just listen carefully. काफ़ी सारी properties ने जिहड़ियां types of fluid दे विच आन गियां जो कि आपां इस lecture दे विच discuss नहीं करांगे, अगले lecture दे विच discuss करांगे। जस्ट ये ओवरव्यू ले लो टाइप्स ऑफ फ्लूड का कि कड़े कड़े टाइप के फ्लूड होंगे ने। जनरली दो तरह के फ्लूड होंगे ने, पहला आइडियल फ्लूड, दूजा रियल फ्लूड। सेम एज तुसी कह सकते हो किदा इहदी एग्जाम्पल दी जा सकती है। आइडियल फ्लूड की है? परफेक्ट फ्लूड। परफेक्ट फ्लूड द फ्लूड विच हैव नो विस्कोसिटी, नो सरफेस टेंशन एंड नो कंप्रेसिबिलिटी आर कॉल्ड आइडियल फ्लूड्स। सो आइडियल फ्लूड्स की होंगे ने
एक तरह ना परफेक्ट फ्लूइड्स ने, परफेक्ट मतलब वेरी सिंपल एग्जांपल जे मैं दवा तां की है कि परफेक्ट फ्लूइड या आइडियल फ्लूइड की ने, जिदा परफेक्ट तुसी स्टूडेंट कह लो या परफेक्ट परसन कह लो, कोई भी इंडिविजुअल है, कोई भी बंदा आ वो परफेक्ट नहीं हैगा। जे मैं कहां कोई परसन ले आओ, उन्होंने मैं मौके पर जो साइंस के क्वेश्चन पूछा, मैथमेटिक्स के क्वेश्चन पूछा, सारे क्वेश्चन उन्होंने नहीं आते होंगे। हर एक परसन एक स्पेशल फील्ड के विच ही परफेक्ट है, कोई लिमिटेशन नहीं, उसके विच भी परफेक्ट नहीं हैगा। सो वट इज़ परफेक्ट फ्लूड कि जिदा कोई परफेक्ट स्टूडेंट एग्जिस्ट नहीं करता। सो बटे 100 मार्क्स लेने इंपॉसिबल ने, मुमकिन नहीं है। 100 बटे 100 मार्क्स लेने 100% रिजल्ट किसी भी स्टूडेंट का नहीं होंगे। उसे तरह आइडियल फ्लूड की है एग्जिस्ट नहीं करते, बट इन्हों की स्टडी करनी भी जरूरी है, बिकॉज ये एनालिसिस के विच जो अपन न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सोल्व करते हैं डिजाइनिंग के विच इन्हों की अपन जरूरत पैंती है। द फ्लूड विच हैव नो विस्कोसिटी, जिन्हों की विस्कोसिटी नहीं होंगी, नो सरफेस टेंशन, जिन्हों की कोई सरफेस टेंशन नहीं होंगी, एंड नो कंप्रेसिबिलिटी आर कॉल्ड आइडियल फ्लूड। ये सिर्फ तुम्हें कंप्रेसिबिलिटी समझ आया होना कि कंप्रेसिबिलिटी की होंगी है, कि जेडे फ्लूड नो कंप्रेसिबिलिटी मतलब जेडे कंप्रेसिबल ना हो, जिन्हें कंप्रेसिबिलिटी बहुत घट हो, जिन्हों दबाया नहीं जा सकता, इनकंप्रेसिबल। द फ्लूड विच हैव नो विस्कोसिटी, वह फ्लूड जिन्हें कोई विस्कोसिटी नहीं हैगी। विस्कोसिटी सिंपल लैंग्वेज के विच मैं दसा तक यह गाढ़ापन है, कोई फ्लूड जिन्ना गाढ़ा आ कोई तरल पदार्थ वह उन्ना ज़्यादा विस्कस है, कोई फ्लूड जिन्ना तरल है जिन्ना पतला आ उन्ना वह घट विस्कस है। ये इन जनरल है सिर्फ समझण लई, एक्चुअल दे विच विस्कोसिटी की हुंदी है वी विल डिस्कस फर्दर। नो सरफेस टेंशन, दिस इज द प्रॉपर्टी वी विल डिस्कस फर्दर इन फर्दर लैक्चरस। तो ये तिने प्रॉपर्टीज जिहड़ियां नहीं हुंदियां, ठीक है, जिन्हें जिहड़ा कि ना फ्लूड जिहड़ा कि ना विस्कस हुंदा है, जिहड़ी ना सरफेस टेंशन हुंदी है, जिहड़ा कि इनकंप्रेसिबल है, उहनूं आपां आइडियल फ्लूड कहिंदे आ। आइडियल फ्लूड डू नॉट ऑफर अ रेजिस्टेंस इवन ड्यूरिंग फ्लूड मोशन, जो फ्लूड मूव करता हों आइडियल फ्लूड उदों कोई रेजिस्टेंस ऑफर नहीं करते। दीज आर इमेजनरी फ्लूड एंड डू नॉट एग्जिस्ट इन नेचर, जिमें कि तुम दसिया कि 100% रिजल्ट वाला स्टूडेंट कोई भी एग्जिस्ट नहीं करता, उस तरह आइडियल फ्लूड भी एग्जिस्ट नहीं करते, इमेजनरी फ्लूड ने सिर्फ आप इमेजिन किए ने। साइंस की आ फ्लूड मकैनिक्स सबजैक्ट की आ वो इमेजिन करता कि कोई आइडियल फ्लूड हैगा आ। हाउ एवर मोस्ट कॉमन फ्लूड सच एज एयर एंड वाटर हैव वेरी लो वैल्यू ऑफ विस्कोसिटी एंड कैन बी ट्रीटड एज आइडियल फ्लूड्स फॉर ऑल प्रैक्टिकल परपजिज। सो की लिखा गया ये कि मतलब है मोस्ट कॉमन फ्लूड जिमें कि पानी तो हवा, पानी तो हवा इन्हों की जी विस्कोसिटी आ बहुत घट होंगी, ना मात्रा के बराबर होंगी, जीरो नहीं होंगी बट नीयर जीरो होंगी। काफ़ी चीज़ा जो जीरो के नेड़े हों तो अपन जीरो ही कंसीडर कर लें, मान लें बट जीरो नहीं होंगे। सपोज कोई तुम न्यूमेरिकल सोल्व करते हो तो आंसर थोड़ा अजय 0.0001 तीन जीरो तो बाद वन आया, डेसीमल पॉइंट तो बाद तीन जीरो आई फिर वन आया, तो अपन इक्वल टू करके अप्रोक्सीमेटली जीरो ही मान लें। उस तरह वॉटर जोड़ा है यदी जी विस्कोसिटी आ सब तो घट हों बहुत घट हों आपू इनकंप्रेसीबल सॉरी आइडियल फ्लूड आप कंसिडर कर लें फॉर ऑल प्रैक्टिकल परपजिज। द अजम्पशन ऑफ आइडियल फ्लूड हैल्प्स इन सिंपलीफाइंग द मैथमेटिकल एनालिसिस। आइडियल फ्लूड की जी अजम्पशन आसानू कार्य हैल्प करती है सिंपलीफाइंग द मैथमेटिकल एनालिसिस, जी आप मैथमेटिकल एनालिसिस करते हैं हाइड्रो स्ट्रक्चर डिजाइन करते हैं, आप फर्दर करा जिड़िया भी फ्लूड मकैनिक्स प्रॉब्लम्स ने एक्चुअल पाइपिंग सिस्टम आप डिजाइन करते हैं, हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर आप डिजाइन करते हैं, पंप जोड़े है अपने घर वो भी आप डिजाइन करते हैं, वो सारे की आ मैथमेटिकल एनालिसिस हों उन्हों का उन्हों वास्ते अपन ये अजम्पशन करनी पैंती है कि कोई आइडियल फ्लूड हैगा आ। नैक्सट इज रियल फ्लूड, प्रैक्टिकल फ्लूड भी कहें, इन्हों एक्चुअल फ्लूड भी कहें।
ਪਹਿਲਾ ਕੀ ਸੀਗਾ ਆਈਡੀਅਲ ਫਲੂਇਡ ਜਿਹਨੂੰ ਪਰਫੈਕਟ ਫਲੂਇਡ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਫਲੂਇਡ, ਦੂਜਾ ਕੀ ਆ ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡ, ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਫਲੂਇਡ ਔਰ ਐਕਚੁਅਲ ਫਲੂਇਡ ਔਰ ਐਕਚੁਅਲ ਸਟੂਡੈਂਟ। ਠੀਕ ਹੈ, ਐਕਚੁਅਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੇ 80% ਮਾਰਕਸ ਆ ਸਕਦੇ ਆ, 85 ਆ ਸਕਦੇ ਆ, 90% ਆ ਸਕਦੇ ਆ, 95% ਆ ਸਕਦੇ ਆ, ਇਹ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ। 95.5 ਆ ਜਾਓ, 96 ਆ ਜਾਓ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਲੀਅਰ। ਸੋ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡ ਉਹ ਫਲੂਇਡ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਆਈਡੀਅਲ ਫਲੂਇਡ ਨਹੀਂ। ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਲੂਇਡ ਦੀ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਵਿਸਕੋਸਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਉਹਦੀ ਸਰਫੇਸ ਟੈਂਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਹਲੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸਟੇ ਲਗਾਤੀ ਸਰਫੇਸ ਟੈਂਸ਼ਨ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਉਹਦੀ ਕੰਪਰੈਸੀਬਿਲਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡ। ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਰਿਪੀਟ ਕਰਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਫਲੂਇਡ ਉਹ ਫਲੂਇਡ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਵਿਸਕੋਸਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਕੋਈ ਸਰਫੇਸ ਟੈਂਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਕੋਈ ਕੰਪਰੈਸੀਬਿਲਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡਸ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਆਲ ਦਾ ਫਲੂਇਡਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਇਨ ਨੇਚਰ ਆਰ ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਲੂਇਡ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ, ਤਰਲ ਜਾਂ ਗੈਸ, ਉਹ ਕੀ ਨੇ, ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡ ਨੇ। ਦੀਜ਼ ਫਲੂਇਡਸ ਆਫਰ ਅ ਸਰਟਨ ਅਮਾਊਂਟ ਆਫ ਰਜਿਸਟੈਂਸ ਡਿਊਰਿੰਗ ਫਲੂਇਡ ਅਮੋਸ਼ਨ। ਆਈਡੀਅਲ ਫਲੂਇਡ ਦੇ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਕੋਈ ਰਜਿਸਟੈਂਸ ਨਹੀਂ ਆਫਰ ਕਰਦੇ ਫਲੂਇਡ ਜਦੋਂ ਮੂਵ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਬਟ ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡ ਕੀ ਨੇ, ਉਹ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਰਜਿਸਟੈਂਸ ਆਫਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਫਲੂਇਡ ਦੀ ਮੋਸ਼ਨ ਨੂੰ, ਖੁਦ ਦੀ ਮੋਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਰਜਿਸਟੈਂਸ ਆਫਰ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡਸ ਆਰ ਫਰਦਰ ਸਬ ਡਿਵਾਈਡਡ ਐਜ ਚਾਰ ਕੈਟੇਗਰੀ, ਫੋਰ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡ ਨੂੰ ਡਿਵਾਈਡ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਪਹਿਲਾ ਕੀ ਆ, ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡਸ, ਦੂਜਾ ਨੋਨ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ, ਤੀਜਾ ਆਈਡੀਅਲ ਪਲਾਸਟਿਕ ਫਲੂਇਡ, ਚੌਥਾ ਥਿਕਸੋਟ੍ਰੋਪਿਕ ਫਲੂਇਡਸ। ਇਹ ਚਾਰੇ ਫਲੂਇਡਸ ਬਾਰੇ ਡਿਟੇਲ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਬਟ ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਐਜ ਪਰ ਯੋਰ ਸਿਲੇਬਸ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਬਟ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਫਰਦਰ ਲੈਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਆਫ ਫਲੂਇਡ ਆਪਾਂ ਇਹ ਤੋਂ ਨੈਕਸਟ ਲੈਕਚਰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼, ਵਿਸਕੋਸਟੀ, ਸਰਫੇਸ ਟੈਂਸ਼ਨ, ਕੰਪਰੈਸੀਬਿਲਿਟੀ, ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਵੇਟ, ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਮਾਸ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਫਰਦਰ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਮਾਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਫਰਦਰ ਮੈਂ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀਆਂ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਨੇ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਐਂਡ ਨਿਊਮੈਰੀਕਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਵੀ ਵਿਲ ਆਲਸੋ ਡੂ। ਫਸਟ ਕੀ ਆ, ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ, ਦ ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡ ਇਨ ਵਿੱਚ ਦ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇਜ਼ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਟੂ ਦ ਰੇਟ ਆਫ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੇਨ ਔਰ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਗ੍ਰੇਡੀਐਂਟ ਆਰ ਕਾਲਡ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ। ਦੀਜ਼ ਫਲੂਇਡਸ ਫੋਲੋ ਨਿਊਟਨਸ ਲਾਅ ਆਫ ਵਿਸਕੋਸਿਟੀ। ਸਿੰਪਲ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਫਲੂਇਡ, ਆ ਥੱਲੇ ਜਿਹੜਾ ਲਾਅ ਲਿਖਿਆ ਮੈਂ, ਟਾਓ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਟੂ ਡੀ ਯੂ ਬਾਈ ਡੀ ਵਾਈ, ਦਿਸ ਸਿੰਬਲ, ਲੈਟ ਮੀ ਹਾਈਲਾਈਟ ਇਟ। ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਬਲ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਸਿੰਬਲ, ਕਲੀਅਰ, ਇਹਨੂੰ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਦਾ ਸਿੰਬਲ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਹਾਫ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਅਲਫਾ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਇਹ ਸਿੰਬਲ ਦਾ ਨਾਮ ਵੈਸੇ ਅਲਫਾ ਆ। ਅਤੇ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਬਲ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਟਾਓ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ, ਟਾਓ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਟੂ ਡੀ ਯੂ ਵਾਈ, ਡੀ ਯੂ ਬਾਏ ਡੀ ਵਾਈ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਲਾਅ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅ ਕੰਪਲੀਟ ਲਾਅ ਇਜ਼ ਨਿਊਟਨਸ ਲਾਅ ਆਫ ਵਿਸਕੋਸਟੀ। ਦਿਸ ਲਾਅ ਇਜ਼ ਨਿਊਟਨਸ ਲਾਅ ਆਫ ਵਿਸਕੋਸਟੀ। ਜਦੋਂ ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਔਫ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਹਟਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਸਿੰਬਲ ਆਉਂਦਾ ਆ ਮਿਊ, ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਸਿੰਬਲ ਆ ਜਾਂਦਾ ਮਿਊ। ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਔਫ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨੈਲਿਟੀ, ਐਜ ਰਿਟਨ ਹੇਅਰ, ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਆਫ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਐਂਡ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਦਾ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਆਫ ਵਿਸਕੋਸਟੀ। ਸਿੰਬਲ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮਿਊ, ਆ ਸਿੰਬਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਆ ਮਿਊ, ਐਮ ਯੂ ਮਿਊ। ਐਂਡ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਆਫ ਵਿਸਕੋਸਿਟੀ, ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਆਫ ਵਿਸਕੋਸਿਟੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਕੋਈ ਵੀ ਫਲੂਇਡ, ਸਿੰਪਲ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਫਲੂਇਡ ਜਿਹੜਾ ਨਿਊਟਨ ਲਾਅ ਆਫ ਵਿਸਕੋਸਿਟੀ ਫੋਲੋ ਕਰਦਾ ਆ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਨੈਕਸਟ ਇੱਕ ਹੋਰ ਫਲੂਇਡ ਆ ਨੈਕਸਟ ਸਲਾਈਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਨੋਨ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ, ਉਹ ਫਲੂਇਡ ਜਿਹੜਾ ਆ ਲਾਅ, ਆ ਜਿਹੜਾ ਲਾਅ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਦਿਸ ਲਾਅ ਆਈ ਹਾਈਲਾਈਟਿਡ, ਇਹਨੂੰ ਫੋਲੋ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਾਂਗੇ ਨੋਨ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ। ਕਲੀਅਰ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਫਸਟ ਲਾਈਨ ਆ, ਦਾ ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡ ਇਨ ਵਿੱਚ ਦਾ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇਜ਼ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਟੂ ਦਾ ਰੇਟ ਆਫ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੇਨ।
ਹੁਣ ਸੈਪਰੇਟਲੀ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕੀ ਆ, ਦਿਸ ਟਾਓ ਇਜ਼ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਐਂਡ ਦਿਸ ਡੀ ਯੂ ਬਾਈ ਡੀ ਵਾਈ ਇਜ਼ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੇਨ। ਲੈਟ ਮੀ ਯੂਜ਼ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਲਰ। ਜਿਹੜੀ ਫਸਟ ਲਾਈਨ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਆ, ਦ ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡ ਇਨ ਵਿੱਚ ਦਾ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇਜ਼ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ। ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਦਿਸ ਅਲਫਾ ਸਿੰਬਲ। ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਵਰਡ ਆਉਂਦਾ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ, ਆ ਅਲਫਾ ਸਿੰਬਲ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਆ ਅਲਫਾ ਸਿੰਬਲ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਹੁਣ ਕੀ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਆ, ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ। ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇਜ਼ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ, ਅਤੇ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਕੀ ਆ, ਦਿਸ ਟਾਓ। ਆ ਟਾਓ ਵੈਲਿਊ ਹੈਗੀ ਆਪਣੀ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ। ਹੁਣ ਕਿਹਦੇ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਆ, ਇਜ਼ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਟੂ, ਜਿੱਥੇ ਟੂ ਵਰਡ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼। ਕਿਹਦੇ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਆ, ਇਹ ਰੇਟ ਆਫ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੇਨ ਔਰ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਗ੍ਰੇਡੀਐਂਟ। ਕੀ ਹੈ ਰੇਟ ਆਫ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੇਨ, ਦਿਸ ਵੈਲਿਊ ਡੀ ਯੂ ਵਾਈ ਡੀ ਵਾਈ ਇਸ ਰੇਟ ਆਫ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੇਨ ਔਰ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਗ੍ਰੇਡੀਐਂਟ। ਵੀ ਵਿਲ ਡਿਸਕਸ, ਮੇ ਬੀ ਇਟ ਇਜ਼ ਸੀਮਿੰਗ ਅ ਲਿਟਲ ਬਿਟ ਕਨਫਿਊਜ਼ਿੰਗ, ਮੇ ਬੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਕਨਫਿਊਜ਼ਿੰਗ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਚੀਜ਼, ਬਟ ਆਪਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਆਫ ਫਲੂਇਡ ਇਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੈਕਸਟ ਚੈਪਰ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਸਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਓਵਰਵਿਊ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ, ਆਈ ਐਮ ਨੋਟ ਗੋਇੰਗ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਡੀਪ। ਸੋ ਜਸਟ ਫੋਰ ਨਾਓ ਰਿਮੈਂਬਰ ਦਿਸ, ਦਿਸ ਨਿਊਟਨ ਲਾਅ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਨਿਊਟਨ ਲਾਅ। ਵਿਚ ਐਵਰ ਫਲੂਇਡ ਫੋਲੋ ਦਿਸ ਲਾਅ, ਕੋਈ ਵੀ ਫਲੂਇਡ ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਲਾਅ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦਾ ਉਹ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਫੋਲੋ ਕਰਦਾ ਉਹ ਨੋਨ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਆ। ਅਗਲਾ ਫਲੂਇਡ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ। ਹੁਣ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ ਹੁੰਦੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਆ, ਵਾਟਰ ਇਜ਼ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ, ਕੈਰੋਸੀਨ ਇਜ਼ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ, ਥਿਨ ਲੁਬਰੀਕੇਟਿੰਗ ਓਇਲ ਇਜ਼ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ, ਗਲਿਸਰੀਨ ਇਜ਼ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ। ਕਲੀਅਰ? ਨਾਓ ਨੈਕਸਟ ਸਲਾਈਡ। ਨੋਨ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ, ਐਜ਼ ਆਈ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬਡ ਅਰਲੀਅਰ, ਦ ਰੀਅਲ ਫਲੂਇਡ ਇਨ ਵਿੱਚ the shear stress is not proportional to the rate of shear strain. Not proportional, not proportional da matlab ki hai, jehdi ki tau main equal to paya si. Let me show you the previous slide. A tau equal to mu du by dy a, je main itthe kaati marda, this is known as not equal to. ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਪਾ ਕੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਕ੍ਰੋਸ ਲਾ ਦਈਏ, ਡਾਇਗਨਲ ਲਾਈਨ ਲਗਾ ਦਈਏ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਨੋਟ ਇਕੁਅਲ ਟੂ। ਸੋ ਫੋਰ ਦਾ ਫਲੂਇਡ ਵੇਅਰ ਟਾਓ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਮਿਊ ਡੀ ਯੂ ਬਾਈ ਡੀ ਵਾਈ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਟੂ ਮਿਊ ਡੀ ਯੂ ਬਾਈ ਡੀ ਵਾਈ ਆਰ ਨੋਨ ਐਜ ਨੋਨ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ। ਕਲੀਅਰ? ਆਈ ਥਿੰਕ ਕਲੀਅਰ। ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਕੀ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਹਿਊਮਨ ਬਲੱਡ ਹੈ, ਥਿੱਕ ਲੁਬਰੀਕੇਟਿੰਗ ਓਇਲ ਆ, ਮੱਡ ਫਲੋਜ਼ ਆ। ਇਹਦੀ ਨੋਨ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੈਕਿੰਡ ਲਾਈਨ ਆ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਲੀਅਰਲੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਦੀਸ ਫਲੂਇਡਸ ਡੂ ਨੋਟ ਓਬੇ ਨਿਊਟਨਸ ਲਾਅ ਆਫ ਵਿਸਕੋਸਿਟੀ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਫਸਟ ਲਾਈਨ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ, ਵੀ ਵਿਲ ਡਿਸਕਸ ਲੇਟਰ ਇਨ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਆਫ ਫਲੂਇਡ, ਬਟ ਫੋਰ ਨਾਓ ਯੂ ਕੈਨ ਰਿਮੈਂਬਰ, ਯੂ ਕੈਨ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਦਿਸ, ਦ ਫਲੂਇਡ ਵਿਚ ਓਬੇ ਨਿਊਟਨਸ ਲਾਅ ਆਫ ਵਿਸਕੋਸਿਟੀ ਆਰ ਨੋਨ ਐਜ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ, ਵਿਚ ਡੂ ਨੋਟ ਓਬੇ ਨਿਊਟਨਸ ਲਾਅ ਆਫ ਵਿਸਕੋਸਿਟੀ ਆਰ ਨੋਨ ਐਜ ਨੋਨ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡਸ। ਕਲੀਅਰ? ਨੈਕਸਟ, ਆਈਡੀਅਲ ਪਲਾਸਟਿਕ ਫਲੂਇਡ ਐਂਡ ਥਿਕਸੋਟ੍ਰੋਪਿਕ ਫਲੂਇਡ। ਵਟ ਆਰ ਆਈਡੀਅਲ ਪਲਾਸਟਿਕ ਫਲੂਇਡ? ਦ ਫਲੂਇਡਸ ਇਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇਜ਼ ਮੋਰ ਦੈਨ ਦ ਯੀਲਡ ਸਟ੍ਰੈਸ ਐਂਡ ਦ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇਜ਼ ਪ੍ਰੋਪੋਰਸ਼ਨਲ ਟੂ ਦ ਰੇਟ ਆਫ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੇਨ ਔਰ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਗ੍ਰੇਡੀਐਂਟ ਆਰ ਨੋਨ ਐਜ ਆਈਡੀਅਲ ਪਲਾਸਟਿਕ ਫਲੂਇਡਸ। ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਕੀ ਆ, ਵਾਟਰ ਸਸਪੈਂਸ਼ਨ ਆਫ ਕਲੇ ਐਂਡ ਫਲਾਈ ਐਸ਼ ਐਟਸੈਕਟਰਾ। ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਰੀਡ ਇਟ ਫਸਟ, ਦੈਨ ਆਈ ਵਿਲ ਐਕਸਪਲੇਨ। ਸੈਕਿੰਡ ਕੀ ਆ, ਹੋਰ ਸੋਰੀ ਫਸਟ ਕੀ ਆ, ਥਿਕਸੋਟ੍ਰੋਪਿਕ ਫਲੂਇਡਸ, ਦੀਜ਼ ਆਰ ਨੋਨ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡਸ ਵਿਚ ਹੈਵ ਨੋਨ ਲੀਨੀਅਰ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਬਿਟਵੀਨ ਦ ਸ਼ੀਅਰ ਐਂਡ ਰੇਟ ਆਫ ਐਂਗੂਲਰ ਡਿਫੋਰਮੇਸ਼ਨ। ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਕਰੂਡ ਓਇਲ, ਪ੍ਰਿੰਟਰ ਰਿੰਗ, ਐਟਸੈਕਟਰਾ। ਸੋ ਵਟ ਇਜ਼ ਆਈਡੀਅਲ ਪਲਾਸਟਿਕ ਫਲੂਇਡ? ਆਈਡੀਅਲ ਪਲਾਸਟਿਕ ਫਲੂਇਡ ਕੀ ਆ, ਫਸਟ ਕੀ ਆ, ਫਸਟ ਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਸੇਮ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਮ ਆ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ ਦੀ ਆ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇਜ਼ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਟੂ ਦਾ ਰੇਟ ਆਫ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੇਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਫਲੂਇਡ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ
ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਨਿਊਟਨ ਲਾਅ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੈਕਿੰਡ ਲਾਈਨ ਆ, ਲੈਟ ਮੀ ਹਾਈਲਾਈਟ ਇਟ, ਦਿਸ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇਜ਼ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨਲ ਟੂ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੇਨ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਨਿਊਟਨ ਲਾਅ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕੀ ਹੈ ਆਈਡੀਅਲ ਪਲਾਸਟਿਕ ਫਲੋ, ਫਲੂਇਡ ਕਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ? ਨੰਬਰ ਵਨ, ਜਿਹੜੇ ਨਿਊਟਨ ਲਾਅ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਆ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਅਲੱਗ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕੀ ਹੈ, ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਆ ਮੋਰ ਦੈਨ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਆ ਯੀਲਡ ਸਟ੍ਰੈਸ। ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇਜ਼ ਮੋਰ ਦੈਨ ਯੀਲਡ ਸਟ੍ਰੈਸ। ਹੁਣ ਯੀਲਡ ਸਟ੍ਰੈਸ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਆਈ ਵਿਲ ਡਿਸਕਸ ਇਟ ਫਰਦਰ ਇਨ ਡਿਟੇਲ। ਇਫ ਐਨੀ ਵਨ ਵਾਂਟ ਟੂ ਨੋ ਅਬਾਊਟ ਦ ਯੀਲਡ ਸਟ੍ਰੈਸ, ਆਈ ਕੈਨ ਅਰੇਂਜ ਅ ਸੈਸ਼ਨ, ਲਾਈਵ ਸੈਸ਼ਨ ਔਰ ਅ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸੈਸ਼ਨ। ਯੂ ਕੈਨ ਮੇਕ ਮੀ ਨੋ ਬਾਏ ਕਮੈਂਟਿੰਗ ਔਰ ਬਾਏ ਈਮੇਲਿੰਗ ਮੀ, ਬਾਏ ਕੰਟੈਕਟਿੰਗ ਮੀ ਇਨ ਦ ਕੰਟੈਕਟ ਡਿਟੇਲ ਆਰ ਇਨ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ। ਸੋ ਆਈ ਵਿਲ ਡਿਸਕਸ ਦ ਯੀਲਡ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇਨ ਡਿਟੇਲ ਫਰਦਰ, ਬਟ ਨਾਓ ਆਈ ਵਿਲ ਗਿਵ ਯੂ ਬਰੀਫ ਐਕਸਪਲੇਨੇਸ਼ਨ ਆਫ ਦੈਟ। ਐਕਚੁਲੀ ਦੇਰ ਆਰ ਸੋ ਮੈਨੀ ਟਰਮਸ ਆਈ ਨੋ ਵਿਚ ਆਰ ਕਨਫਿਊਜ਼ਿੰਗ ਟੂ ਆਲ ਆਫ ਯੂ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵਟ ਇਜ਼ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੇਨ, ਵਟ ਇਜ਼ ਸ਼ੀਅਰ ਸਟ੍ਰੈਸ, ਵਟ ਇਜ਼ ਯੀਲਡ ਸਟ੍ਰੈਸ ਐਂਡ ਵਟ ਇਜ਼ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਆਫ ਵਿਸਕੋਸਿਟੀ। ਆਈ ਨੋ ਦ ਪਾਰਟ ਆਫ ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਫਲੂਇਡਸ ਆਰ ਨੋਟ ਮੱਚ ਕਲੀਅਰ ਟੂ ਯੂ, ਬਟ ਇਟ ਵਿਲ ਕਲੀਅਰ ਟੂ ਯੂ ਵੈਨ ਯੂ ਵਿਲ ਗੈਟ ਟੂ ਨੋ ਅਬਾਊਟ ਦ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਆਫ ਫਲੂਇਡਸ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਪਾਰਟ ਆਫ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵਾਈ ਆਈ ਐਕਸਪਲੇਨਡ। ਬਟ ਵੈਨ ਯੂ ਕਮ ਟੂ ਨੋ ਅਬਾਊਟ ਦ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਆਫ ਫਲੂਇਡ, ਯੂ ਵਿਲ ਗੈਟ ਟੂ ਨੋ ਅਬਾਊਟ ਦ ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਫਲੂਇਡਸ। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਆਫ ਫਲੂਇਡ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਊਗਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਇਹ ਟਰਮਸ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਕਲੀਅਰ? ਸਿੰਪਲੀ ਯੀਲਡ ਸਟ੍ਰੈਸ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਇੱਕ ਸਟ੍ਰੈਸ ਹੁੰਦੀ ਆ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮਟੀਰੀਅਲ ਵਿਦਆਊਟ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਆਫ ਲੋਡ ਡਿਫੋਰਮ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਆ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਟ੍ਰੈਸ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਯੀਲਡ ਸਟ੍ਰੈਸ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਆਪਾਂ ਫਰਦਰ ਹੀ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਇਟ ਵਿਲ ਟੇਕ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਟਾਈਮ ਟੂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਇਟ। ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਕੀ ਹੈ? ਥਿਕਸੋਟ੍ਰੋਪਿਕ ਫਲੂਇਡ, ਦੀਜ਼ ਆਰ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ ਵਿਚ ਹੈਵ ਨੋਨ ਲੀਨੀਅਰ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ। ਕੀ ਨੇ ਇਹ ਨੋਨ ਨਿਊਟੋਨੀਅਨ ਫਲੂਇਡ ਨੇ? ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਥਿਕਸੋਟ੍ਰੋਪਿਕ ਫਲੂਇਡ ਆ ਇਹ ਨਿਊਟਨਸ ਲਾਅ ਆਫ ਵਿਸਕੋਸਿਟੀ ਫੋਲੋ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਵਿਚ ਹੈਵ ਨੋਨ ਲੀਨੀਅਰ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਬਿਟਵੀਨ ਦ ਸ਼ੀਅਰ ਐਂਡ ਰੇਟ ਆਫ ਐਂਗੂਲਰ ਡੀਫੋਰਮੇਸ਼ਨ। This thing we will also discuss in the further sessions. So for now, this is all about the introduction. One part is left, that is application. Let me discuss it. Let me just clear it first. Clear. Application, significance of fluid mechanics in civil engineering. As we are studying civil engineering, there are application of fluid mechanics in n number of branches. It have application in mechanical engineering, it have application in automobile and many more branches of engineering. But we will discuss only about civil engineering. First, ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਆਫ ਹਾਈਡਰੋਲਿਕ ਸਟਰਕਚਰ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਡੈਮ ਨੇ, ਕਨਾਲ, ਕਨਾਲ ਮਤਲਬ ਨਹਿਰਾਂ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਹਿਰਾਂ ਨੇ, ਵੀਅਰਸ, ਵੀਅਰਸ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਸਟਰਕਚਰ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਣੀ ਫਲੋ ਕਰਦਾ। ਵੀ ਵਿਲ ਡਿਸਕਸ ਇਨ ਡਿਟੇਲ ਇਨ ਫਰਦਰ। ਐਂਡ ਮਸ਼ੀਨਰੀ, ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਪੰਪ, ਟਰਬਾਈਨ। ਸੋ ਕੀ ਹੈ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕ ਦੀ? ਪਹਿਲੀ, ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਆਫ ਹਾਈਡਰੋਲਿਕ ਸਟਰਕਚਰ ਐਂਡ ਮਸ਼ੀਨਰੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਹਾਈਡਰੋਲਿਕ ਸਟਰਕਚਰ, ਡੈਮ ਨੇ, ਕਨਾਲਸ ਨੇ, ਵੀਅਰਸ ਨੇ, ਇਹ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕ ਦੇ ਕੰਸੈਪਟ ਦੁਆਰਾ ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕ ਦੇ ਅੰਡਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਐਂਡ ਮਸ਼ੀਨਰੀ,
ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਪੰਪ ਟਰਬਾਈਨ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਜਾਂ ਤਰਲ ਪਦਾਰਥਾਂ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਆ ਉਹ ਸਾਰੀ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ ਦੇ ਕਨਸੈਪਟ ਦੇ ਅੰਡਰ ਆਉਂਦੀ ਆ। ਈਵਨ ਕਿ ਕਾਰ ਡਿਜ਼ਾਇਨਿੰਗ, ਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਪਿਸਟਨ ਹੈ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ। ਫਲੋ ਆਫ ਵਾਟਰ ਥਰੂ ਪਾਈਪਸ ਐਂਡ ਇਟਸ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਟੂ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਸਰਵਿਸ ਲਾਈਨ, ਐਜ਼ ਆਈ ਐਕਸਪਲੇਨਡ ਐਟ ਦ ਵੈਰੀ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਆਫ ਦਿਸ ਸੈਸ਼ਨ, ਦੈਟ ਵੈਰੀ ਕਾਮਨ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਆਫ ਦ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ ਇਜ਼ ਪਾਈਪ ਸਿਸਟਮ ਇਨ ਆਰ ਹਾਊਸਿਸ। ਜਿਹੜਾ ਵਾਟਰ ਦਾ ਫਲੋ ਹੁੰਦਾ ਥਰੂ ਪਾਈਪਸ ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਆ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਕੀ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੈ, ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਸੋਰੀ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ। ਥਰਡ ਕੀ ਆ, ਵਰਕਿੰਗ ਆਫ ਹਾਈਡ੍ਰੋਲਿਕ ਪੰਪ ਔਰ ਕੰਪਰੈਸਰ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹਾਈਡ੍ਰੋਲਿਕ ਪੰਪ ਨੇ ਜਾਂ ਕੰਪਰੈਸਰ ਨੇ ਹਵਾ ਵਾਲੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਫਲੂਇਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਵਾ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਲਿਕੁਇਡ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਐਜ਼ ਆਈ ਡਿਸਕਸਡ ਅਰਲੀਅਰ। ਕੰਪਰੈਸਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਰਿਮੈਂਬਰ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਾਈਕ ਦੀ ਸਰਵਿਸ ਕਰਵਾਈ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਕੀ, ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫਿਲਟਰ ਹੁੰਦਾ ਆ ਉਹ ਪੰਪ, ਕੰਪਰੈਸਰ ਇੱਕ ਹਵਾ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਗੱਡੀ ਦੀ ਸਰਵਿਸ ਵੀ ਜਦੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਗੱਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਸਫਾਈ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਤਾਂ ਇੱਕ ਹਵਾ ਨਾਲ ਉਹ ਏਅਰ ਕੰਪਰੈਸਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਆ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਸਟ ਕਰਦੇ। ਵੈਕਿਊਮ ਕਲੀਨਰ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਦ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ। ਕਲੀਅਰ। ਫੋਰਥ ਪੁਆਇੰਟ, ਮੋਸ਼ਨ ਆਫ ਐਨ ਏਅਰਕ੍ਰਾਫਟ ਔਰ ਮਿਸਾਈਲ ਇਨ ਦਾ ਐਟਮੋਸਫੀਅਰ। ਜਿਹੜਾ ਹਵਾਈ ਜਹਾਜ਼ ਨੇ, ਕੋਈ ਵੀ ਹਵਾਈ ਜਹਾਜ਼ ਹੈ, ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਵੀ, ਮਿਸਾਈਲ ਵੀ, ਆਲ ਆਰ ਦਾ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ। ਮੈਥਡਸ ਐਂਡ ਡਿਵਾਈਸਿਸ ਫੋਰ ਦਾ ਮੇਜਰਮੈਂਟ ਆਫ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਐਂਡ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਆਫ ਅ ਫਲੂਇਡ ਐਟ ਰੈਸਟ ਔਰ ਇਨ ਮੋਸ਼ਨ। ਮੈਥਡਸ ਐਂਡ ਡਿਵਾਈਸਿਸ ਫੋਰ ਦਾ ਮੇਜਰਮੈਂਟ ਆਫ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਐਂਡ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਆਫ ਫਲੂਇਡ ਐਟ ਰੈਸਟ ਔਰ ਇਨ ਮੋਸ਼ਨ। ਕੋਈ ਵੀ ਫਲੂਇਡ ਆ, ਉਹਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਮੇਜਰਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਉਹਦੀ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਮੇਜਰ ਕਰਨੀ, ਉਹਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੈਥਡ ਨੇ ਜਾਂ ਡਿਵਾਈਸਿਸ ਨੇ, ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਮਤਲਬ ਗਤੀ, ਕਲੀਅਰ, ਕੋਈ ਵੀ ਪਾਣੀ ਆ ਜਾਂ ਹਵਾ ਆ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਦਬਾਅ ਪੈ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਉਹ ਕਿੰਨੀ ਗਤੀ ਨਾਲ ਮੂਵ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਵਾ, ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਵਾ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮਯਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੈਥਡ ਨੇ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਡਿਵਾਈਸਿਸ ਨੇ, ਉਹ ਕੀ ਨੇ, ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਨੇ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਣਾ, ਜਿਵੇਂ ਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਸਕੂਟਰ, ਕੋਈ ਵੀ ਹਵਾ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਚੈੱਕ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਪੰਪ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਹਵਾ ਭਰਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਉਹ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਚੈੱਕ ਕਰਦਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਗੇਜ ਹੈ, ਡਿਵਾਈਸ ਹੈ, ਉਹ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ ਦੀ ਹੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਸੋ ਆਈ ਹੈਵ ਗਿਵਨ ਦਾ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੈਟ ਆਰ ਕੋਮਨ ਇਨ ਆਲ ਆਫ ਅਸ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਕੋਮਨ ਨੇ। ਆਈ ਹੈਵ ਨੋਟ ਗਿਵਨ ਦਾ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਆਫ ਏਅਰਕ੍ਰਾਫਟ, ਮਿਸਾਈਲ ਔਰ ਹਾਈਡ੍ਰੋਲਿਕ ਪੰਪ, ਕੰਪਰੈਸਰ, ਬਿਕੋਜ਼ ਆਲ ਆਫ ਅਸ ਆਰ ਨੋਟ ਏਬਲ ਟੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਦੈਟ, ਕਲੀਅਰ। ਸੋ ਦਿਸ ਵਾਜ ਆਲ ਅਬਾਊਟ ਦ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਪਾਰਟ। ਨੈਕਸਟ ਲੈਕਚਰ ਵਿਲ ਬੀ ਆਫ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਆਫ ਫਲੂਇਡ। I will refer you the book Fluid Mechanics by Birinder Singh by KPH Publication. Do purchase the book. It is very useful, very good book for beginners, those who just want to, or those who are new to fluid mechanics, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲਈ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕਸ ਸਬਜੈਕਟ ਨਵਾਂ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਬੁੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੈਸਟ ਅਤੇ ਸੂਟੇਬਲ ਹੈ, ਯੂਸਫੁੱਲ ਹੈ। ਸੋ ਡੂ ਪਰਚੇਜ ਫਲੂਇਡ ਮਕੈਨਿਕ ਬਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਾਏ ਕੇ ਪੀ ਐੱਚ ਥੈਂਕ ਯੂ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਕੁਲਰਾਜ ਸਿੰਘ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਪੋਲੀਟੈਕਨੀਕਲ ਕਾਲਜ, ਸਿਵਲ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ। ਥੈਂਕ ਯੂ।